Ladies and gentlemen, let us start this interaction today built around a very common clinical scenario that I find exceedingly interesting, in the sense that the way it is managed, unfortunately, the medical profession says a lot and leaves a lot to be desired. So therefore, I thought that this is something in which you can really make an impression on your patients, help them truly overcoming some of the symptoms that are so horrible to experience, that, you know, if you are able to change the quality of their life through looking after those symptoms, they can really come back with a bang into their real life and start to perform as regular people. So therefore, I thought it's very important that we try and standardize our interaction with our patients suffering from panic disorder. The way we are going to go about it is that we will have a patient coming in, obviously somebody who's going to act like a patient here and present with symptoms suggestive of panic disorder. And then you can see how that clinical interaction goes in a clinical setting. And then after that, we will try and get into a question and answer session, which I will try and show you how do we actually manage a patient of panic disorder. I'm sure all of you do get your share of panic patients, and you would have your own set of algorithms developed for them. So do not think that we are in any way challenging that particular algorithm that you already follow or is based on a particular guideline that you take into account. This particular interaction that I'm going to demonstrate to you is a specific way of doing it, which you may consider useful and therefore adopt. And if you think that there are certain tangents on it or areas that do not basically are in line with, or they do not come into line with the algorithms that you have based on a particular guideline, a standard guideline, then I would suggest that you follow the guideline rather than what I have to say. So therefore, it's just a demonstration. It's a way of looking at dealing of and management of panic disorder. Now, as I said, the format, we are going to have this patient coming in, a female. As you know, panic disorder is a condition that's more common in females, at least twice as common in females as males. Then I'll show you how do they normally present, what specific questions and queries do we tend to make in an OPD setting. So I'll try and finish that in about 10 minutes or so. As you remember that we said that we're going to go through that initial golden minute thing and, you know, all those initial recommendations that I had made to you as regards outpatient settings. Of course, in a new patient, as you remember, we expected that the interaction is going to last around 30 minutes or so. And we are assuming that this patient is coming in for the first time to see a psychiatrist in a psychiatric OPD. So here we go. Now there are going to be challenges because of the fact that you would not be able to see the entire entry of things and, you know, how the patient comes in and that whole scheme of things. The position that we want to actually have would be limited on account of the issue of corona as well. So we're going to make that allowance of 6 feet between the patient and the doctor, or the psychiatrist in this case. So keep all those limitations in mind and just focus on how an interaction is expected to progress in most circumstances, situations when patients present with panic symptoms. Okay, so I'm going to try and set it up in a way where the patient comes in and sits next to me. So I hope that this is okay. Okay, so here we go.
Assalamu alaikum ji. Hi, please. Tashrikhi. जरा मोबाइल अपना बंद कर दूं। ये हम फासला इसलिए रख रहे हैं क्योंकि कोरोना का आपको पता है दोबारा से रिसर्जेंस हो रही है, बढ़ रहे हैं केसेस, तो ये हम यूज करते हैं आपके लिए भी। अगर आप चाहें तो इसको इस्तेमाल करना तो आप कर सकते हैं। इफ यू फील कंफर्टेबल विदाउट दैट, जी डॉक्टर साहब मैंने टेस्ट करा ली, मैं लाई हूँ आपके लिए, देख लीजिए टेस्ट जी। मैं जरूर देखता हूँ, काफी बड़ी फाइल है आपके पास जी। सो आई गॉट फुल बॉडी टेस्ट डन, लंग्स का, मेरे लंग फंक्शन का कराया, लिवर फंक्शन का कराया, हार्ट टेस्ट विच एवर आई कुड बिकॉज आई वेंट टू द गैस्ट्रो गाय, आई वेंट टू अ गैस्ट्रोएंटेरोलॉजिस्ट बिकॉज मेरे पेट में बहुत मतलब I felt like cramps bahut zyada pad rahe hain, sometimes feeling, you know, like I can't go to the bathroom properly, or sometimes I'm getting diarrhea. Isna ke bhi mere masle ho rahe hain. So I went to the gastroenterologist first. He did a couple of tests. He gave me, I think it's called omeprazole. Unhone di wo kaam nahi ki, it didn't work. And thoda sa usse behtar hui thi main, but it didn't stay for long. And it just made me feel kind of, I don't know, uneasy. So I stopped taking that. एंड उसके बाद ऑब्वियसली एज यू नो कि जब आपका इस्तेमाल हो रहा होता है यू कांट फील वेरी गुड, सो देन आई गॉट माय फुल बॉडी टेस्ट डन एज वेल जस्ट टू मेक श्योर दैट एवरीथिंग इज वर्किंग एंड दे वर आल्सो फाइन। सो डॉक्टर साहब आई एम वेरी वेरी अनॉयड, आई वुड से, आई मीन आई टुक माय फादर विद मी दैट डे टू गेट एन MRI. And he said, an MRI bilkul clear aaya. I was getting a very splitting headache, so I got an MRI done. And bilkul clear aaya, and I was very upset and I started to cry. Kyun clear kyun aaya? My father was very upset with me as well. But you don't understand, right? Because kuch aa nahi raha test pe. And I'm feeling it. It's not like I'm not feeling it. It's there. Ab sab doctors keh rahe ki jaise, I'm not crazy. I know I'm feeling it. And they brought me here. तो आप क्या कर लेंगे? मुझे तो बॉडी में फील हो रहा है। ठीक, कुछ और क्या बताना चाहिए? I get these time to time I start to get really upset and restless. जैसे अभी मुझे हो रहा था ना, I have to try and control myself. So my hands start to sweat a lot. They feel really clammy. I get a really dry throat. और मेरी दिल की धड़कन बहुत बहुत तेज चलना शुरू होती है. Palpitations मुझे होना शुरू हो जाती है. And I just feel like at that moment, you know, just a heart attack hota hai. And I've told the doctor, and he just doesn't believe me. But bilkul aise, jaise teese hoti hain yahan se, they just go and they go all the way and they come into my brain as well. Bas vibrations and just these pains, sharp pains. And I just feel like, that's it. This is it. This is how I'm going to die. And then, thodi der baad, I have to control myself and I'm trying ki main kahin uth kar chali jaun ya main kuch kar lu. And my father comes in, my family comes in, and they're all trying. And I immediately want someone close. So I have to call my mother in and I have to call my father in and they calm me down and then I start to feel better. So ye attacks mujhe aana shuru ho gaye bahut zyada. So one of the doctors, the last doctor that I went to, jisne MRI jinne mera karwaya tha, unhone kaha ki aapke paas aa jao. So now I'm here. Okay. तो ये जो फाइल है इसमें आपने बहुत सारे डॉक्टरों के नुस्खे भी हैं और बहुत सारे टेस्ट भी हैं, मैं इनको जरूर स्टडी करना चाहूंगा, लेकिन अगर आप इजाजत दें तो पहले मैं आपसे कुछ सवाल कर लूं आपकी इस प्रॉब्लम के बारे में। जी, sure. अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि आपको कब याद पड़ता है कि आपको कोई अटैक्स हो ही नहीं रहे थे और आप एक बिल्कुल फर्स्ट क्लास हेल्दी स्टेट में थे? About 3 years ago. 3 years? 3 years. अच्छा, so it started to go higher. अच्छा, 3 साल पहले तक आप बिल्कुल सेहतमंद थे? I was fine. I was very confident. I would go places. I would be fine. I was into sports. Achha. I was college captain in my sports team and I was doing really well. अच्छा, और फिर अगर आप मुझे यहाँ से शुरू करें कि आपको पहली दफा जो प्रॉब्लम पहली दफा वो क्या थी, अगर वहां से आप शुरू करें इसी हवाले से जो आप आजकल आपको अटैक्स हो रहे हैं,
started with my stomach. I started to feel a sharp pain in my stomach, and that started to upset me. That's how it started. बहुत ज़्यादा clearly नहीं आया, but ऐसा ही था, ऐसा कुछ था. Stomach से start. Stomach start. तो ये 3 साल पुरानी बात है जो. उसके बाद से ये सिस्टम चल रहा है. उसके बाद से ये जो आपको टैक्स होते हैं इनके बारे में कुछ सवाल आते हैं मेरे. जी. अच्छा मुझे ये बताइएगा कि ये तकरीबन एक जो अटैक होता है आपको ये कितनी देर लास्ट करता है? I mean, मुझे तो लगता है बहुत देर लास्ट कर रहा है, बट जो मेरे इर्द गिर्द होते हैं दे से अबाउट 20-30 मिनट्स. ठीक. और तकरीबन क्या इसकी फ्रीक्वेंसी है अगर हम देखें एक दिन में, एक हफ्ते में, महीने में, जैसे भी आप उसे डिस्क्राइब करना चाहें. सो मैं देखती हूँ कि सो लास्ट वीक आई हैड 5. सो बट कपल ऑफ मंथ्स बिफोर दैट आई यूज्ड टू हैव 1 इन अ वीक. तो बीच में मैं ठीक हो गई थी, बीच में मैं मुझे कुछ भी नहीं हो रहा था. जी बेहतर भी हुई थी, कुछ भी नहीं हो रहा था. देन आई एक्चुअली स्टार्टेड अगेन. ठीक. अच्छा मैं इस अटैक के हवाले से जो चीज़ें ये पूछना चाहता हूँ कि जब आप ये सारी तकलीफें महसूस कर रही होती हैं उस वक्त आप सोच क्या रही होती? कुछ भी नहीं, मैं कुछ रेगुलर काम कर रही होंगी. I'll be working or I'll be studying or अब तो खैर इतनी पढ़ाई नहीं होती मुझसे. लेकिन I'll just be sitting. और अभी जस्ट ऐसे बैठे हैं. सो आप ये कह रही हैं कि आउट ऑफ द ब्लू ये हो रहा है. आउट ऑफ द ब्लू अचानक आप कुछ ऐसे पहले सिम्टम्स नहीं होते और अचानक. अच्छा दूसरी चीज ये पूछनी चाहते हैं कि जब एक दफा ये शुरू होता है और जब तकलीफ चल रही होती है उस वक्त आपके ज़हन में क्या ख्याल आता है? उस वक्त तो माय माइंड इज ब्लैंक. ऑल आई एम थिंकिंग इज के बस मैं मर जाऊं. ये एहसास पैदा होता है ये कि खुदा न खास्ता ये आखिरी वक्त आ गया मरने के टाइम. बिकॉज़ इट्स सो शार्प, इट्स सच अ शार्प पेन. बहुत बहुत ज्यादा ये परेशानी की कैफियत पैदा होती है आपके अंदर और ये एहसास के खुदा न खास्ते मेरी मौत वाकई होने वाली है बहुत ही तकलीफ दे एहसास है जो आप महसूस कर रहे हैं. ओके. अभी तक जो आपने मुझे बातें बताई वो ये हैं कि 3 साल पहले तक आप बिल्कुल ठीक ठाक थी और फिर ये हुआ कि शुरू में आपको कुछ पेट की तकलीफ शुरू हुई और फिर वो किसी किसी वक्त होती थी, कभी कभी होती थी और अब ये सूरत हाल है कि पिछले एक हफ्ते में 5 दफ़ा आपको ये वाली कैफियतें हुई. ये कैफियतें जिनका आपने बड़ी तफसील से जिक्र किया जिस तरह के मुख्तलिफ हिस्सों से मुतालिक हैं लेकिन उसके साथ साथ ये हो रहा है कि ये तकरीबन 10 से 15 से 20 मिनट तक चलती हैं उसके बाद ख़त्म हो जाती हैं. आपको पता नहीं चलता कब शुरू हो जाएंगी और जब ये हो रही होती हैं तकलीफें उसके अंदर ये एहसास ये सोच आपके अंदर होती है कि खुदा न खास्ता इस दौरान मौत वाक़ हो जाए. आपने ये कहा, मैं सही समझा? जी, यही सब कुछ. अच्छा इनका ये कुछ चीज़ों से आपने लिंक देखा है कोई आपके जहन में ऐसे वाकयात, ऐसी सिचुएशन, ऐसे मामला अपनी जिंदगी की हों जिसका आप इस इन अटैक्स के साथ कोई ताल्लुक महसूस करते हैं कि ऐसा होने से ये अटैक होता है? मुझे नहीं किसी भी चीज़ से, क्योंकि अंदर से आ रहा है ना. अच्छा मैं 2-4 चीज़ें आपको बताता हूँ. बाज़ुकात ऐसे होता है कि ये अटैक्स इन चीज़ों के साथ लिंक होते हैं और मैं वो मैंशन करूँ तो शायद आपको लगे. बाज लोगों में ये होता है कि अगर उन्होंने खुदा न खास्ता किसी की कोई डेथ को देखा हो, उनकी ज़िंदगी में अचानक कोई बहुत ऐसा वाक़या हुआ हो जो उनके लिए बड़ा ट्रॉमेटाइजिंग हो. बाज लोगों में ये होता है कि अगर वो किसी को लुक आफ्टर कर रहे हों जिसको कोई हार्ट की प्रॉब्लम है, वो CCU में दाखिल है और आप उसके अटेंडेंट हैं, या घर में हैं उनको CVA हुआ हुआ है या उनको कोई स्ट्रोक हुआ और आप उनको लुक आफ्टर कर रहे हैं कुछ अरसे तक और खुदा खास तक कि आपकी आंखों के सामने ही मौत वाकई हो जाती है तो इस तरह का खुदा खास तक कोई वाकई तो आपके जिन में नहीं आ रहा? मेरे साथ तो नहीं हुआ ऐसा कुछ, बट मेरी दोस्त थी स्कूल के टाइम पे जब मैं यूनिवर्सिटी में थी उस वक्त उसकी अम्मी बीमार हो गई थी बहुत ज्यादा तो आई वॉज देयर फॉर हर थ्रू दैट होल सीन बट उससे मेरा क्या ताल्लुक. ये कितनी पुरानी बात है? Around 3 years ago. तो ये तकरीबन 3 साल पुराना वाकया ही है और उसके कुछ अरसे के बाद ये पहली दफा हुआ था आपको ये जो सिलसिला? ठीक. और खुद आपकी अपनी जिंदगी में खुदा न खास्ता ऐसा कोई वाकया है जो कि बहुत अंधोनाक हो या ट्रॉमेटाइजिंग हो या
नहीं छोटी मोटी चीजें होती रहती हैं लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ बस बाज लोगों में तब भी आता है कि अगर बहुत स्ट्रेस में वो हो और बहुत ज्यादा दबाव का शिकार रहे हो ये किसी मुसीबत में फंसे हुए हो बहुत उनको जागना पड़ा हो बहुत हफ्तों तक थक गए हो किसी सूरत हाल में ऐसी कोई कैफियत लगा हुई हो जागना तो मुझे पड़ता है नाइट शिफ्ट है तो उसके लिए मुझे जागना पड़ता है तो मेरा काम सारा रात के वक्त होता है एंड आई स्लीप ड्यूरिंग द डे तो ये कब से हो रहा है ये आई स्टार्टेड माय जॉब अबाउट 2 इयर्स अगो तो उस वक्त से तो मैं ऐसे काम कर रही हूं अच्छा जनाब ये जो आप मुझे कैफियत बता रहे हैं इसमें अब जो आपने मुख्तलिफ टेस्ट करवाए हैं मैं उनको भी स्टडी करना चाहूँगा लेकिन उससे पहले एक तो ऐसी बातें जो शायद इस अटैक से मुतालिक नहीं है जो आप महसूस करते हैं जिसमें कि लगता है कि खुदा खासतर मौत वाक हो जाएगी लेकिन उनका ताल्लुक बहुत गहरा ज़रूर है आपकी ज़हनी सेहत के साथ अगर आप इजाज़त दें तो मैं उसके बारे में जब बाद लोगों में ये होता है कि उनको जब ये अटैक्स का सिलसिला चल रहा होता है कई महीनों सालों तक चलता रहे तो बाज का उनका मूड भी तब्दील हो जाता है ठीक है हुआ इसके बारे में मतलब मुझसे मेरी टॉलरेंस खत्म हो गई है आई कांट टेक टू मच नॉइज आई कांट टेक टू मच एक्टिविटी मैं बहुत ज्यादा घर वालों के साथ नहीं रह सकती कुछ ज्यादा कुछ बोलते हैं तो मैं चिड़चिड़ी हो जाती हूँ मेरी लड़ाई होती रहती है आई जस्ट वांट टू बी लेफ्ट मुझे नहीं पता कि मैं और कितना बर्दाश्त कर सकती हूँ they poked and prodded me they have not found anything and I can't take it anymore मैं समझ सकता हूँ बहुत मुश्किल कैफियत है खुदा ना खास्ता किसी के साथ भी सूरत हाल इतने सालों तक चलती रहे तो यकीनन उसके लिए बड़ी मुश्किल हो जाती है आपकी आंखें मर रही हैं कहते हैं I mean किसी को समझ ही नहीं आता they just can't figure out I mean कुछ साल पहले अगर मुझे कहते कि तुम पागल हो रही हो तो I would have just told them no but अब मुझे लगता है कि वाकई I've lost my mind there's no सुबह शाम मूड की क्या क्या फीलिंग रहती है I'm my best in the morning, but मैं सो रही हूँ and मुझे लगता है मैंने notice किया है कि जैसे जैसे शाम होती रहती है I start to feel uneasy and I feel like a lot of my panic happens at night शाम के वक्त ज़्यादा होता है सर्दियों में ज़्यादा होता है तो बाज़ लोग जब इतना परेशान और उदास हो जाते हैं जिनका जैसे आपने जिक्र किया और इतनी शिद्दत से आपने ये उदासी महसूस की और गम महसूस किया इन सालों के दौरान का कि खुद आपकी आंखें ही भर आई उस सारी सूरत हाल में तो कभी जिंदगी से तंग आने की कैफियत नहीं पैदा होती कौन सी जिंदगी क्या जिंदगी है जिसमें मैं रह रही हूँ तो बस यू माय लास्ट रिजॉर्ट एंड देन आई बैन इंडस्ट्री अच्छा ये मैंने जो सवाल पूछा था ना ये इसलिए था कि जब इंसान बहुत ज़्यादा उदासी की कैफियत में चला जाता है जैसे आपने डिस्क्राइब किया और आपने बताया कि कई महीनों से ये कैफियत चल रही है तो वो खुद भी अपनी ज़िंदगी से बहुत तंग आ जाता है और उसको ख़त्म करने के बारे में सोचने लगता है and I get so drained out bilkul mere andar se jaan khatam ho gayi and I just feel ki jaise jaan mere andar se nikal gayi bahar nikal gayi hai us waqt mujhe hota hai ki ab please god I'm not at that stage where ki main khud ko maar lu lekin sometimes I find myself ki main gaadi mein baithi hoti hu main sochti hu ya allah please koi aur gaadi aakar mere andar lag jaye बहुत बहुत पेनफुल कंडीशन है इससे आपके सोने जागने के मामूलात आपकी फंक्शनिंग
जो काम करती हैं उस पर कुछ असरात मरतब हुए। मैं सोती बहुत हूँ, बिकॉज जैसे ही मुझे वो पैनिक होता है मुझे उसी वक्त बहुत ज्यादा नींद आना शुरू हो जाती है, तो मैं सो जाती हूँ। जब मैं सोकर उठती हूँ तो बस थोड़ा तो सोने जागने के मामूलत आपके मुतासर होते हैं। तो वजन में तब्दीली पैदा हुई? कुछ बहुत ज्यादा नहीं, लेकिन कुछ। मैं पहले भी बहुत मोटी नहीं थी, लेकिन बीच में मैं थोड़ा बेहतर हुई थी और अब वापस अंडरवेट की तरफ जा रही हूँ। यानी वेट आप लूज कर जी? शादीशुदा? ठीक है। तो इस सारी सूरत हाल जो आपने मुझे डिस्क्राइब की है, इससे आपके मेंस्ट्रुअल साइकल्स पे, आपकी सेक्सुअल फीलिंग्स पर कोई असर? मेंस्ट्रुअल साइकिल आई डोंट रियली नोटिस दैट मच, बट आई थिंक इट्स नॉट वेरी रेगुलर। बीच में आई डिड गो टू अ गायनेकोलॉजिस्ट वंस बिकॉज़ आई थॉट मेबी उसका कुछ मसला है, या आई मे हैव वो जो होते हैं पॉलीसिस्टिक ओवरीज होती है, शायद मुझे लगा शायद मुझे वो है, उसी वजह से कुछ हो रहा है। एंड आई इवन गॉट माय थायराइड चेक बिकॉज़ आई हैव रेड ऑनलाइन के थायराइड है जी, तो उसका मैंने देखा था, लेकिन शी सेड कि खुद ही ठीक हो जाएंगे एंड शी टोल्ड मी टू रिलैक्स अ लिटिल बिट। या ठीक। तो इस तरह की और कोई ऐसी प्रॉब्लम आपने महसूस नहीं की जो आप मुझे बताना चाहेंगे उदासी के हवाले से, या ऐसा कुछ नहीं? ठीक। अच्छा, ये जो कैफियत आपने बताई, इस पर जितने टेस्ट हुए वो सारे इसके अंदर रिकॉर्डेड है, और मैं आपकी इजाजत से इसको देखना चाहूंगा, रिकॉर्ड्स को आप मेरे लिए लाएंगे। इसमें तो हर तरह की टेस्ट आपके, हर स्कैन्स भी हो चुके हैं। जी, सो व्हाट आई एम टेलिंग यू कि सब टेस्ट हो चुके हैं, कुछ किसी चीज पे कुछ नहीं आया। अच्छा, ये मेरा एमआरआई। जी, एमआरआई की रिपोर्ट आपकी मैं देख रहा हूँ। तो सही। अच्छा, एक बहुत मुश्किल टाइम आपने गुजारा है। मैं आपकी सूरत हाल को सुनकर, आपने तो ये गुजारी है, मैंने तो ये सिर्फ सुना है आपसे, मैं महसूस कर सकता हूँ कि कितनी तकलीफ दे कैफियत है एक ऐसे मर्ज में मुब्तला रहना जिसकी तशखीस ही ना हुई। और बार बार जब आप टेस्ट करवा रही, तो मुझे एक बात बड़ी अजीब लगी आपने जो कही थी, लेकिन मैं जब भी ऐसे मरीज देखता हूँ तो मैं सुनता हूँ, या आमतौर पर जब लोग तशखीस कराने जाते हैं किसी डॉक्टर के पास, तो ये दुआ कर रहे होते हैं कि उनके टेस्ट में खुदा न खास्ता कोई बीमारी ना निकल आए। तो आपकी उस बात से इशारतन आपने कही थी ये बात, तो उससे मुझे यूँ लगा कि जैसे जब आप टेस्ट कराने जाती हैं तब आपकी ख्वाहिश होती है कि इसमें कुछ निकल आए। देखिए कैसी अजीब बात है ये, कि आप जब टेस्ट कराने जाएं तो लेबोरेटरी में टेस्ट लेते हुए आप ये ख्वाहिश कर रहे हैं कि इसके अंदर कोई बीमारी निकल आए। तो ये बहुत तकलीफ दे कैफियत है। मैं अब ये चाहूँगा कि मैं इस तशखीस के बारे में जो आपसे की है इस प्रॉब्लम की, उस तशखीस के बारे में आपको तफसील बताना चाहूंगा। आप समझ गए कि मुझे क्या? जी जी बिल्कुल, मैं समझ गया। कैसे आपको पता चला है, या जी जी मैंने जो आपसे गुफ्तगू की, जो मैंने आपसे सवाल पूछे, जिन बातों का आपने तस्करा किया, उससे मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूँ कि आपकी बीमारी क्या है और इसको कैसे हमने मैनेज करना है। नहीं देखिये, आमतौर पर ये जब मैं आपको सारी तफसील बताऊंगा ना आपकी बीमारी की, तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि ये तकलीफ कहीं होती और है, दिखाई कहीं और देती है, लेकिन हो रही है तकलीफ। जी बिल्कुल। तो मैं सबसे पहली बात ही आपसे ये कहना चाहता हूँ कि आपकी जितनी अलामत हैं ये एक बीमारी की अलामत हैं जिसकी तशखीस हो गई। तो इतने साल जो आपने गुजारे और इतने जो बहुत सारे टेस्ट हुए, उसकी मुश्किल ये थी कि तशखीस नहीं हो सकी। इस पर हमें किसी को इल्ज़ाम देने की जरूरत नहीं है, सिर्फ ये है कि अक्सर औकात इस बीमारी के बारे में सोचा नहीं जाता या इसको से ख्याल नहीं किया जाता। वो जो अलामतें लेकर आप किसी डॉक्टर के पास किसी इमरजेंसी में जाते हैं, तो वहाँ जब जाते हैं तो वो आपको देखते हैं, आपके टेस्ट करते हैं, आपका ब्लड प्रेशर लेते हैं, ECG करते हैं, तो वो सब नॉर्मल होती है। और उतनी ही देर में, अभी आपको समझ भी आ जाएगा कि ऐसा क्यों, उतनी देर में आप बहुत बेहतर भी हो जाते हैं। जैसे आपने कहा 20-30 मिनट लगते हैं बेहतर होने में, बाज़ का 10 मिनट में ये अटैक ठीक हो जाता है। तो फिर अब वो जो डॉक्टर जिसने आपको देखा है, वो जब देखता है कि आपकी सारे पैरामीटर्स ठीक हैं, सब चीज़ें ठीक हैं, फिर वो और टेस्ट कराता है, वो भी सारे नॉर्मल निकलते हैं, तो वो फिर
वो गुफ्तगु करते हैं जिससे आप बहुत ज्यादा ऑफेंड हुई हैं और आपने बहुत बुरा महसूस किया कि वो आपको ये क्या देते हैं, कि आपको कुछ भी नहीं, ये जो जुमला है आपको कुछ भी नहीं है, ये एक ऐसे शख्स के लिए जो बहुत ज्यादा तकलीफ गुजारता हो, ये जुमला उसको आज का बहुत दुखी करता है और इस सूरत हाल से आप दुखी हुए। तो जनाब अब अगर आप इजाजत दें तो हम इस बीमारी की तफसीलात के लिए आपसे कोशिश करेंगे, क्योंकि हमारे पास कुछ मेडिकल स्टूडेंट्स आए हुए हैं यहाँ पर, कुछ साइकोलॉजी के स्टूडेंट्स आए हुए हैं जो आपकी इस प्रॉब्लम को सुन रहे थे और समझने की कोशिश कर रहे थे। तो अगर आप इजाज़त दें, आपकी इजाज़त हो तो इनके सामने हम आपकी बीमारी के हवाले से कुछ तफसीलात एजुकेशनली आप तक पहुँचाएँ, ठीक है, ये क्यों होती है, कैसी होती है, इसको मैनेज कैसे करना है, और फिर वही तफसीलात जो हैं वो हमारे जो मेडिकल स्टूडेंट्स और साइकोलॉजी के स्टूडेंट्स यहाँ बैठे हैं उनके भी फायदा हो जाएगा इसमें, अगर आपकी इजाज़त हो तो हम ऐसा कर सकते हैं। ठीक है, श्योर श्योर ठीक है। तो आप अगर यहाँ आ जाए सामने, तो फिर ये मैं एक व्हाइट बोर्ड पे, हम टीचिंग करते हैं ना यहाँ, ठीक है, तो टीचिंग के हवाले से हमने यहाँ एक व्हाइट बोर्ड का इंतजाम कर रखा है। वैसे मैं आपकी जो तशखीस और इलाज के लिए कागज लिखूंगा उस पर भी ये सारी चीजें मैं दोबारा से आपको बना के दूंगा, लेकिन अभी हम व्हाइट बोर्ड पर अपने स्टूडेंट्स के हवाले से उनके समझाने के लिए, ठीक है, मैं वो लाइन शॉप पे भी लाइन दवाइयों वाला जो सारी मैं अभी खा रही हूं दवाइयां। अच्छा जी, मैं वो भी देखता हूं जरूर, उनमें भी देखते हैं क्या क्या दवाइयां जो आजकल आप खा रहे हैं। ठीक है, तो आप देख पा रही हैं? जी, आई कैन सी। जी, जितने स्टूडेंट्स यहाँ बैठे हैं जी वो भी आप देख रहे हैं इस ये जो हमें खातून ने सारी प्रॉब्लम बताई, डिफिकल्टी बताई, इसको हम आसान अल्फाज में इस तरह से समराइज कर लेते हैं कि ये जो बीमारी है खवातीन में बहुत कॉमन है और ये बिटवीन 25 and 40 आमतौर पर देखने में आती है, सामने आती है 25 से 40 साल की उम्र में। और जैसे इनसे मैंने पूछा नहीं, लेकिन उनके कागजात पर लिखा हुआ है इनकी क्या उम्र है, मैं आपको बताना नहीं चाहूंगा, इसको शायद बुरा मान जाए। तो इस बीमारी का नाम है पैनिक डिसऑर्डर। जी जनाब, आपकी बीमारी का नाम है, ठीक है, पैनिक डिसऑर्डर। अब मैं इसकी थोड़ी सी तफसील आपको बताना चाहूंगा, ये आपके लिए इसके बारे में एजुकेट होना इतना जरूरी है कि आप समझेंगे आपके इलाज में ये जो एजुकेशन है एक बहुत बड़ा रोल प्ले कर। इसलिए मैंने कहा कि ये मैं आपके जो तशखीस का कागज है उसके पीछे ये सारा डायग्राम आपको बना के, ठीक है। आमतौर पर ये बीमारी उन लोगों में होती है जिनकी फैमिली में भी किसी को इस तरह की कहती है। तो आपने तस्करा तो नहीं किया, लेकिन आप अगर आप गौर करें तो शायद आपके खानदान में भी किसी को इस तरह की कैफियत हुई है, आपके खानदान में इससे मिलती जुलती है ऐसी कोई अलामत? मेरे अबू परेशान रहते लेकिन ऐसी घबराहट की अटैक्स वाली की? अटैक्स नहीं, मेरी कजन में होते हैं। First cousin है आपके? जी, first cousin है, लेकिन वो इतना, it's not as bad as mine. It's not as bad as, but very similar. Kind of. So, ये ज़्यादातर families में देखने में नज़र आती है। अच्छा, अब मैं आपने biology पढ़ी? School में पढ़ी। School में biology पढ़ी। चलिए, मैं उसकी सिर्फ एक box की शक्ल में शक्ल बताऊंगा कि ये बीमारी बुनियादी तौर पर इंसानी दिमाग से इसका ताल्लुक, ब्रेन से ताल्लुक है। लेकिन कमाल बात यह है कि जैसे आपने सुना होगा बहुत दफा कि जैसे दिल के मरीज होते हैं तो दिल तो कहाँ होता है, दिल जान, ठीक है, तो वो कभी ये नहीं कहते कि उनको यहां कोई तकलीफ हो रही है। तो अक्सर वो ये कहते हैं कि मेरे बाजू में दर्द हो रहा है या मेरे जॉ में दर्द हो रहा है या यहाँ मेरे कंधे में दर्द हो रहा है, ठीक है। अब देखिए कि यहाँ दिल तो नहीं है, ऐसे जैसे जिस्म में ये होता है कि जिस्म जिसमें बीमारी जिस हिस्से में हो वो एक जगह पर है, तकलीफ उसी जगह नजर आ रही है, बिल्कुल इसी तरह से ब्रेन में भी जब प्रॉब्लम होती है तो बाज ब्रेन की बीमारियां अपना इजहार ब्रेन के किसी सिम्टम से नहीं करते बल्कि उसकी अलामात उनके जिस्म के ऊपर जाहिर होते।
और जिस्म में जिन जगहों का ब्रेन से डायरेक्ट हॉट लाइन के ऊपर रहता है, हॉट लाइन के ऊपर रहता है, वो उसमें से पहली चीज दिल है। और यूं समझ लीजिए कि एक हॉटलाइन जैसे दिल को आ रही है, इसी तरह की एक हॉटलाइन फेफड़ों को भी आ रही है, और फेफड़े आपको मालूम है कि दोनों तरफ होते हैं। ये सांस की जो नाली जो कि फेफड़ों को जाती है, इसको भी यही जो हॉटलाइन है ये सप्लाई कर रही है। हत्ता कि एक हॉटलाइन दिमाग से इंसान के पेट और आंतों को भी आती है। बल्कि आप यूं समझ लीजिए कि दिमाग एक ऐसी चीज है जो जिस्म के हर हिस्से तक अपनी हॉटलाइन रखे हुए है और वहां तक उसका रास्ता है, उसका कनेक्शन। ठीक है, आपके कागजात में देख रहा था कि आपके बारे सब फौजी रहे, तो जैसे फौज की कंट्रोलिंग पावर तो जीएचक्यू होता है, लेकिन उसकी जो यूनिट्स कोई कश्मीर में है, कोई कराची में है, कोई अफगानिस्तान के बॉर्डर पे, हिंदुस्तान के बॉर्डर पे, दूर दूर यूनिट्स हैं, लेकिन सबका रब्ता जीएचक्यू के साथ होता है। और वहां क्या हो रहा होगा यूनिट में, वो हमेशा ये तय हो रहा होता है कि जीएचक्यू के क्या ऑर्डर। तो जीएचक्यू ऑर्डर्स अगर आप देखना चाहते हैं कि क्या है, तो आप यूनिट में देख सकते। तो इसी तरह से यहां आप यूं समझ लीजिए कि ये आपका ब्रेन है, तब्दीली यहां आएगी और दिखाई कहां देगी, बॉडी। और बॉडी में क्या क्या ऑर्गन्स हैं, मैं जरा मेडिकल स्टूडेंट्स हमारे जो यहाँ बैठे उनसे भी पूछता रहा हूँ, साइकोलॉजिस्ट बैठे हुए उनसे भी पूछता रहा हूँ। जी जिस्म में ये अगर इस तरह की हॉटलाइंस हैं, तो अगर सिम्टम्स होने हो किसी खराबी के यहाँ पर, तो वो किन किन हिस्सों में, हार्ट, किडनी, लंग्स, वेरी गुड। और कोई चीज ये आपने देखी, ये क्या चीज बनी है, पेट, आंते। ठीक है, सो अब आप सुन रहे थे कि जब इन्होंने अपनी अलामतें बतानी शुरू की, तो वो अलामतों का ताल्लुक सांस के साथ था, दिल की धड़कन के साथ था, सांस लेने में इनको दिक्कत महसूस हो रही थी। और शुरू में इब्तदा में आपको याद है कि आपकी जो अलामत थी उनका ताल्लुक किस चीज से था, जब शुरू में आपकी इब्तदाई दिक्कतें हुई, याद है आप? पेट, पेट से, ये देखा पेट से। तो ये अब आप समझ रही, अब हमें ये देखना है बुनियादी तौर पर कि आपके ब्रेन में बुनियादी तौर पर प्रॉब्लम है क्या। ये क्लियर होगी बात यहां तक, आप सबको भी क्लियर होगी कि प्रॉब्लम होगी ब्रेन में, इजहार होगा पेट में, बॉडी के मुख्तलिफ ऑर्गन्स में। तो जब इजहार बॉडी के मुख्तलिफ ऑर्गन्स में हो रहा होगा, यानी सिम्टम्स और अलामतें यहां हो रही होंगी, और वो अलामतों के टेस्ट किए जाएंगे, आप पेट का टेस्ट कराएंगे तो क्या जवाब आएगा, उसमें कोई बीमारी नजर आएगी नहीं। क्यों, प्रॉब्लम इज समवेयर एल्स, तो वहां कैसे हो सकती है। अगर चोर उस कमरे में है और आप यहां ढूंढ रहे हैं, तो यहां तो है ही नहीं चोर, तो क्या कहेंगे, यही कहेंगे कि यहां तो कोई चोर नहीं है जी। तो वो जो आपको जवाब देते हैं वो बिल्कुल सही जवाब देते हैं, क्योंकि जब यहाँ देखते हैं तो यहाँ तो चोर होता ही, ठीक है ना, इसलिए वो टेस्ट आपके नॉर्मल आते रहे आज तक। हार्ट में इजहार जरूर हो रहा है, ठीक है। अब देखिए एक और मिसाल, मैं इन चीजों को इसलिए वाजे कर रहा हूँ ताकि आप मेडिकल स्टूडेंट्स भी जब मौका मिले तो मुख्तलिफ मरीजों में मुख्तलिफ आपको एग्जाम्पल्स देने की जरूरत पड़ती है। तो किसी को आप इस तरह एग्जाम्पल दे सकते हैं, जैसे हमने हॉटलाइन का एग्जाम्पल दिया, फौज का एग्जाम्पल दिया, लेकिन और भी एग्जाम्पल दिए जा सकते हैं। मिसाल के तौर पर अगर आपके पास एक ऐसा शख्स आता है जो कंप्यूटर लिटरेट है, यानी कंप्यूटर स्टूडेंट है, आजकल सब लोगों को लैपटॉप्स, कंप्यूटर्स, ये सब चीजों का ज्यादा पता है, उसको आप क्या मिसाल दे सकते हैं, उसको आप ये मिसाल दे सकते हैं कि देखिए स्क्रीन तो ये सामने रखी है कंप्यूटर की, ठीक है, लेकिन कंप्यूटर नीचे पड़ा है। तो अगर आपको स्क्रीन में कोई गड़बड़ नजर आ रही है, गलत अल्फाज लिखे गए हैं, ठीक है, और मैं उन गलत अल्फाज को यहां से रबर उठा के साफ करने की कोशिश कर दूं या डस्टर से साफ करने की कोशिश करूं, तो वो हो जाएंगे, वो कहां लिखे गए हैं असल में गलत, नीचे, नीचे कहां, कंप्यूटर में। तो ये है कंप्यूटर,
और ये है स्क्रीन। तो हमारी बॉडी इस डिसऑर्डर में स्क्रीन के तौर पर काम करती है, तो प्रॉब्लम्स तो हमें स्क्रीन पे नजर आती है, लेकिन बुद्धि कहाँ है? कंप्यूटर में। इस तरह से आप मुख्य मिसालें दे सकते हैं। अगर आपके पास एक ऐसा शख्स आता है जो कि बिल्कुल अनपढ़ है, ना उसको जीएसयू के बारे में पता है, ना उसको किसी और चीज के बारे में पता है, ना उसको कंप्यूटर के बारे में, वो देहाती आदमी, तो उसको आप क्या मिसाल दे सकते हैं? मसलन आप उसको ये मिसाल दे सकते हैं कि देखें ये जो स्क्रीन है, ये जो व्हाइट बोर्ड है, इसके ऊपर आपको मेरे हाथ, मेरा हाथ दिखाई दे रहा है? दे रहा है? तो ये अब क्या कर रहा है हाथ व्हाइट बोर्ड के ऊपर? हिल रहा है ना, लेकिन क्या ये यहां हिल रहा है? ये असल में कहां हिल रहा है? साया वहां आता है, असल बाहर। सिर्फ ये है कि ये हाथ दिमाग में छुपा हुआ है और उसका साया यहां नजर आ रहा है। इनफैक्ट गांव में बहुत सारी नफसियाती बीमारियों को साये की बीमारी कहा जाता है, इसलिए भी साये की बीमारी उनको सब, क्योंकि उन्हें नजर तो नहीं आ रहा होता है कि ये क्यों हो रहा है, ये लड़की क्यों बेहोश हो रही है, इसको क्यों दौरे पड़ रहे हैं, कुछ समय तो वो कहते हैं इस पर किसी का साया है। तो एक इंटरेस्टिंग तरीके से वो असल बात साइंटिफिकली कह रहे हैं कि असल कहीं और है, यानी दिमाग, यानी असल ये है और साया इसका जिस्म पर पड़े दोनों की शक्ल। तो आप उनको इस तरह से मिसाल दे सकते हैं कि वो जो आपको लगता है ना साया है, वो इस तरह से साया है, क्योंकि बहुत सारे मरीज जिनको पैनिक की प्रॉब्लम होती है उनको मुख्तलिफ जगहों पर लेकर जाया जाता है तावीज कराने के लिए, और उनको ये कहा जाता है कि इसके ऊपर साया है। तो असल में जिस्म पर अलामतें साये के तौर पर जाहिर हो रही है, हकीकत कहीं और है, मसला कहीं और है। अब हम चलते हैं कि मसला है क्या, और ये आपके लिए बहुत जरूरी। देखिए आज तक जितनी भी साइंटिफिक स्टडीज हुई हैं पैनिक डिसऑर्डर के बारे में, उसमें अभी तक कोई स्पेसिफिकली एक जगह पर कोई खराबी देखने में कामयाब नहीं हुई। हम कहेंगे ये खराबी है, अगर इसको ठीक कर दिया जाए तो फिर जिस्म पर कभी पैनिक के सिम्टम्स नहीं है। जो चीज सामने आई है वो ये है कि ब्रेन में एक अलार्म सेंटर होता है। ये अलार्म सेंटर उस वक्त ऑन होता है जिस वक्त कोई खतरा हो, जैसे आप लोगों के घर में भी अलार्म सिस्टम होगा, मेरे अपने क्लिनिक में अलार्म लगा हुआ, लेकिन ये कब ऑन होना चाहिए? जब कोई खतरा हो, ठीक है, तो फिर इसे ऑन होना चाहिए। तो वो लोग जो फैमिली हिस्ट्री रखते हो पैनिक डिसऑर्डर की, वो लोग जो खुदा न खास्ता बाज लोग जो हैं वो ड्रग अब्यूज या अल्कोहल की वजह से, बाजकर पैनिक की वजह से या वैसे ही ये चीजें इस्तेमाल कर रहे हों, या कभी ऐसा भी होता है कि वो बहुत ज्यादा स्ट्रेस या दबाव में रहे, जैसे आपने जिक्र किया था कि आपकी एक जो सहेली थी उनकी अम्मी बहुत बीमार रही थी उन दिनों में जब आपको ये अलार्म थे स्टार्ट, और आपने लुक आफ्टर किया करती थी। तो क्रॉनिक स्ट्रेस में रहने वाले लोग, एक्सेसिव स्मोकिंग करने वाले लोग, बहुत ज्यादा चाय या कॉफी पीने वाले लोग, या ड्रग अब्यूज वाले लोग, या जो ट्रामाटाइज हो जाते हैं लोग, यानी किसी बड़े डिजास्टर को उन्होंने देख लिया या उन्होंने कोई एक ट्रामा देखा है अपनी जिंदगी, वो सब लोगों में क्या तब्दीली आती है कि ये जो अलार्म सेंटर है ना, ये हाइपर सेंसिटिव हो जाता है। हाइपर सेंसिटिव यानी कि इसका जो थ्रेशोल्ड है फायर करने का और अलार्म बजने का, ये इतना नीचे चला जाता है कि बाज़ोकात एक हल्की सी तेज हवा चली और ये अलार्म बजना शुरू हो गया, यानी खराब हो गया आप समझे अलार्म सिस्टम। और ये अलार्म सिस्टम इस तरह से खराब हुआ है कि बाज़ोकात बगैर किसी वजह के, जैसे आपने कहा था कि मैं तो आराम से बैठी होती हूँ, मैं तो टीवी देख रही होती हूँ, या मैं अपना कोई काम कर रही होती हूँ, मैं लाइब्रेरी में बैठी होती हूँ, और अचानक ये अलार्म सिस्टम बोल जाता है। तो उस वक्त वो जो मौका है वहां तो कुछ नहीं हुआ, लेकिन खुद इसकी अपनी साख में जेनेटिकली
और या इस तरह के मुख्तलिफ तजुर्बात जिनका मैंने आपसे जिक्र किया, उन्होंने क्या किया है कि इस अलार्म सिस्टम को इतना सेंसिटिव कर दिया है कि अब इसके लिए किसी स्टिमुलस की या तहरीक की जरूरत नहीं है, ये बोल पड़ेगा। जब ये बोल पड़ेगा अलार्म सिस्टम, तो अलार्म सिस्टम जहां लगा हुआ है हमारे दिमाग में, वो नर्व्स ये वाली, ये जिनका मैंने जिक्र किया, ये और एक केमिकल, आप माशाल्लाह पढ़े लिखे हैं इसलिए मैं उस केमिकल का नाम भी यहां लिख देता हूं, एड्रेनालिन। डर और खौफ में जो केमिकल प्रोड्यूस होता है, अंदेशे में जो केमिकल प्रोड्यूस होता है हमारी बॉडी में, वो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम के डिस्चार्ज की वजह से होता है। यानी एक दिफाई निजाम है जो कि खौफ और खतरे की शक्ल में ऑन होता है, खौफ और खतरे का अलार्म सिस्टम एड्रेनालिन प्रोड्यूस करता है, और वो अलामतें फिर जिनका आपने जिक्र किया है, ये अफेक्ट्स हैं एड्रेनालिन के। अब देखिए मैं एड्रेनालिन के अल्फाज बोलूँ, अफेक्ट्स बोलूंगा, आप बताएंगे मेडिकल स्टूडेंट्स को कि ये अफेक्ट आप पर हो रहे थे या नहीं। बेटा तो एक इफेक्ट ये है कि इंसान को ये लगता है कि अचानक सारा खून जो है ना वो दिमाग की तरफ जाना शुरू हो गया, हॉट फ्लैश चल रही है, होता है उसको लगता है उसका मुंह सूख गया। मैं आपके अटैक के बारे में नहीं बोल रहा, मैं सिर्फ एड्रेनालिन के जिस्म पर असरात के बारे में बोल रहा हूँ। आपने मेडिकल स्टूडेंट्स को बताना है कि आप ये एक्सपीरियंस करते हैं या नहीं, मैं आपके प्रॉब्लम के इनके प्रॉब्लम के बारे में नहीं आपको बता रहा, तो आपने सुने ही है, मुंह सूख जाता है, yes. आंखों के सामने थोड़ी सी धुंधलाहट आनी शुरू हो जाती है, आपको लगता है मेरा गला बंद हो रहा है, मेरी सांस रुक रही है, yes, always. हमेशा एड्रेनालिन के असरात बता रहा हूँ। दिल की धड़कन इतनी तेज हो जाती है कि आपको लगता है कि घोड़े दौड़ रहे हैं मेरी छाती के अंदर, मेरी चेस्ट में घोड़े दौड़ रहे हैं, इतनी तेज हार्ट बीट हो जाती है कि मैं तकरीबन सुन सकता हूँ, अगर एड्रेनालिन के लेवल्स हाई हैं मैं कॉन्शियस हो सकता हूँ अपने दिल की धड़कन को सुन सकता हूँ, इतनी तेज हो जाती है। yes. मुझे ये लगता है इस सारी सूरत हाल में कि कहीं मैं पागल तो नहीं होने लगा, नहीं मेरा कंट्रोल तो नहीं अपने ऊपर से खत्म हो गया। yes. ये एड्रेनालिन के इफेक्ट्स, मेरी टांगों में जान खत्म हो जाती है, मुझे लगता है कि मैं खड़ा नहीं रह सकता, मैं गिर जाऊंगा, मुझे लगता है कि सब कुछ यही मुंजमित हो गया, सांस घुट रही है, और सब कुछ यहाँ जो कुछ मैंने खाना खाया था वो सब यही पड़ा रह गया, कुछ भी आगे नहीं चल रहा, सब बंद हो गया, सब कुछ यहाँ से लेकर यहाँ, ये सब एड्रेनालिन के इफेक्ट बोल रहा हूँ। हाथ कांपने शुरू है, डर लग रहा, शदीद डर की कैफियत होती है एड्रेनालिन की। अब मुश्किल क्या है, कभी तो आपने सोचा कि ये अटैक 10 से 20 मिनट में और आधे घंटे में खत्म क्यों हो जाता है? अगर खुदा न खास्ता पेट की बीमारी हो तो पेट तो साथ ही है, फिर वो 20 मिनट में पेट वही पेट है पहले था, अगर पेट की बीमारी होती तो 20 मिनट में खत्म कैसे होती, अगर दिल की बीमारी होती तो 20 मिनट में दिल की बीमारी कैसे खत्म होती, अगर लंग्स होते तो लंग्स की बीमारी कैसे खत्म होती। तो यहाँ तो आपने देखा सारी चीजें नॉर्मल हो जाती है, इसलिए हो जाती है कि एड्रेनालिन का जिस्म में एक एंजाइम सिस्टम के साथ ऐसा ताल्लुक है कि जब इसके लेवल्स बढ़ने शुरू होते हैं तो वो एंजाइम पैदा हो जाता है जो इसको इसके लेवल्स को इसे तोड़ने लगता है इसके मॉलिक्यूल को, और छोटा करता रहता है, और वो एड्रेनालिन नहीं रहती, जिस्म में तोड़फोड़ का शिकार हो जाती है और फिर जिस्म से यूरिन के रास्ते बाहर निकल जाती है, और इस सारे काम को तकरीबन 20-30 मिनट्स लगते हैं। सो इसलिए पैनिक अटैक्स जो है वो 10-15-20 मिनट में खत्म हो जाते हैं, क्योंकि एड्रेनालिन के लेवल्स खुद ब खुद ड्रॉप होना शुरू हो जाते हैं। तो एक अटैक हुआ, एड्रेनालिन पैदा हुई, उससे अलामतें पैदा हुई, उसमें आपको लगा कि मुझे फौरन इमरजेंसी में ले जाया जाए, जब तक आप इमरजेंसी में पहुंचे एड्रेनालिन गायब हो गई। अब चोर को ढूंढ रहे हैं सारे उस जगह, जहां ढूंढ रहे हैं वहां ही वो कब का जा चुका, मैं कब का जा चुका हूं, सदाएं मुझे ना दो, तो आप उसको सदाएं दे रहे हैं जो जा चुका हो। तो ये देखा आपने, ये आपने गौर किया, सो इसलिए आपके टेस्ट नॉर्मल आते हैं, क्योंकि एड्रेनालिन तो आज तक नहीं किसी ने मैं ये किया, और ना ही इस तरह के कोई लैब टेस्ट हैं
जिसमें किडनी लीविंग लेवल्स को हम मेजर कर सकें। ये लानते आपने देखी जी जी। अच्छा, अब हम इसके कॉजेज के हवाले से अगर आपके जहन में कोई सवाल आते हैं, आप लोगों के जहन में सवाल आते हैं कैसे हो रहा है सारा कुछ, तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। लेकिन फिलहाल कोई दरियाफ्त नहीं कर सका कि इस अलार्म सेंटर में या हमारे जो सेंटर है जहाँ पर खतरा रजिस्टर होता है दिमाग में, उसमें क्या तब्दीली आती है। सो मे बी टुमारो आपने से कोई नोबेल प्राइज विन करे, ये तय करके ढूंढ के कॉज क्या तब्दीली आती है। फिलहाल हमने बहुत सारे फैक्टर्स आपके सामने रखे हैं जिनकी वजह से ये सारी सिचुएशन पैदा हो रही है। ये जनाब क्लियर हो रही है बात? अच्छा, अब हम जरा हम आ जाए कि हम आपकी इसके सिलसिले में क्या मदद कर सकते। जी जी जी। अच्छा देखिए, मैं आपको एक इंटरेस्टिंग बात, एक बात आपको अगर मैं कामयाब हो गया प्रूव करने में और ये पहुंचाने में, तो आप समझिए आपकी बीमारी बहुत हद तक रिलीज हो जाएगी। वो ये कि ये जो अफेक्ट्स हैं एड्रेनलिन के जिस्म के ऊपर, पहली चीज आपने ये करनी है कि एक सोच में तब्दीली लाइए। ये पहला अमल है जो आपकी बीमारी का नाम आपको पता चल गया, वो क्यों होती है, उसके साथ कैसे होते हैं वो आपको पता चल गया। तो ऐसा नहीं है कि ये आपको कुछ भी नहीं होता और कोई हवाई बात होती है, इस तरह होती है आपको बता दिए। लेकिन इसमें जो सोच में तब्दीली आपने लानी, वो ये बहुत जरूरी है कि मेरी कैफियत खतरनाक नहीं है। ये मैं आपको लिख के दूंगा सारी बात। तो ये एक सोच में तब्दील लानी कि जो कुछ मुझे हो रहा है इससे मेरी मौत नहीं वाकई हो सकती। जब भी ये अटैक हो तो पहली तब्दीली जो आनी चाहिए अगली दफा वो ये है कि सोच के लेवल पर आपके क्या आता है, मर जाऊंगी। यानी कि ये जो अलामतें हो रही हैं ये बहुत ज्यादा खतरनाक है, और अब हम क्या तब्दील करना चाह रहे हैं, खतरनाक नहीं है। अब जरा मैं आपको एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज दिखा दूं। ये क्या है जनाब? क्या है? सांप है। अगर ये सांप उस सीट के ऊपर पड़ा हो ऐसे, और आप बाहर से अंदर आए और इसको देखें, तो क्या होगा आपके अंदर? डर लगेगा, खतरा। तो जैसे ही आप इस सांप को देखेंगे तो ये खतरे का सेंटर बना ही इसलिए हुआ है ताकि आपको खतरे से आगाह कर सके, ठीक है ना, खतरे से आगाह कर सके। तो ये सेंटर एकदम ऑन हो जाएगा इस सांप को देखकर, ठीक है। और अब देखकर आज तक आप ये समझते रहे कि ये सांप मुझे करूंगी तो फिर ठीक नहीं होगा। यही मैं आपसे ऐसा कर रहा हूँ कि उस पर जो चीज आपने करनी है वो ये सोच में तब्दील लानी है कि मेरी बीमारी का नाम, असल में पैनिक डिसऑर्डर तो किताबों में लिखा हुआ है, मेरी बीमारी का नाम है क्या? डबल का सांप जी। तो अगर आज के बाद आप अपने उस अटैक का नाम रबड़ का सांप रख रहे हैं, फिर आप बोलते हैं रबड़ का सांप होता है इससे तो बच्चे कहते हैं, इससे ये एहसास तो नहीं पैदा हो सकता कि खुदा न खास्ता मुझे कोई बीमारी होगी। तो इसका नाम ही जब आप तब्दील कर देंगे तो आपके सोचने का अंदाज तब्दील हो जाएगा। ये बुनियादी चीज है, क्योंकि जो सोचने का अंदाज है ये यहां आप समझ लीजिए कि इसका एक बहुत गहरा ताल्लुक है दिमाग में जो हमारा अकल का सेंटर, अकल का सेंटर है। ये अकल का सेंटर इस पर्टिकुलर खतरे के सेंटर के ऊपर, इस पर गौर कीजिएगा, अकल का सेंटर खतरे के सेंटर के ऊपर नेगेटिव
या इनहिबिटरी असरात रखता है, इनहिबिट करता है उसे। यू समझ लें जैसे घोड़े को लगाम डालना, तो जो अकल का सेंटर है इसको आप समझ लीजिए लगाम, और अलार्म सेंटर को घोड़ा। तो अगर आपने ये लगाम इस घोड़े को डाल दी और जोर से खींचा, तो खतरे के सेंटर को क्या होगा? ठीक हो जाएगा, ये रुक जाएगा, ये फायर करना बंद कर देगा, तो एड्रेनालिन प्रोड्यूस होनी बंद हो जाएगी, वो सिम्टम्स जो इनिशिएट हो रहे थे बार बार वो खत्म हो जाएंगे। अगर अकल के लेवल पर एक, इसको हम कहते हैं कॉग्निटिव चेंज, आपने सोच बदल दी अपनी, जब आपने सोच बदल दी तो एक तरह से कंट्रोल हासिल कर लिया आपने उस घोड़े का जो पिछले 3 साल से भाग रहा है इधर से उधर आपसे पूछे बगैर। घोड़ा आपका ही है लेकिन आपकी इजाजत के बगैर वाइल्ड हुआ है, कभी इधर जाता है कभी उधर जाता है, आपकी कमाई की हुई है। इसको लगाम आपने किस चीज से डाली? सोच की। तो सोच बदल देनी है आज से आपने। ये जो एक तब्दीली है सोचने की, ये गहरा असर पैदा करेगी मरीज के ऊपर, ये आपको मैं बता रहा हूँ। ठीक है, तो आप जब भी किसी को देखें, हम तो यहाँ सर मैडम से बात कर रहे हैं ना, लेकिन आप जब मरीज को तब्दील करना है तो उसे सोचने के अंदाज को सबसे पहले तब्दील करें। अच्छा जनाब, अब दूसरी प्रश्न साहबा जी, दूसरी चीज जो मैं आपको बताना चाहता हूँ वो ये है कि सिर्फ ये काफी नहीं होता सोचने की, ये सोचने की तब्दीली काफी नहीं होती, इसमें हमें, आप क्या चाहती हैं, मैं थोड़ा आगे कर लूँ उसको? जी अब आपको क्लियर नजर आ रहे हैं? जी बेहतर है। अच्छा, तो दूसरी चीज जो है ना वो ये है कि कुछ बुनियादी बिहेवियर में भी तब्दीलियां आपकी, इस वक्त आपकी ख्वाहिश क्या होती है फौरन? कि खत्म हो जाए, अटैक खत्म हो जाए, और उसके लिए मुझे क्या किया जाए? दवाई देने के लिए मुझे कहाँ ले जाया जाए? हॉस्पिटल। तो ये पैनिक डिसऑर्डर की खासियत ये है कि मरीज ये चाहता है कि जैसे ही उसे अटैक हुआ है मुझे फौरन एमरजेंसी में ले जाए, उसको फौरन किसी दिल के डॉक्टर के पास ले जाए। तो अब हम क्या चाह रहे हैं? हम ये चाह रहे हैं कि आपका बिहेवियर तब्दील हो जाए, और अगर आपको ये बात सोच की तब्दीली पैदा हो चुकी है जिसका हमने आपसे जिक्र किया है, तो क्या अभी भी आप ये कहना चाहेंगे कि मुझे ले जाए? 10 मिनट की बात है ये है, फिर वहां जाके ये दिखाएंगे उनको, रिस्क है। ये देखिए इसका क्या रिस्क है, इसका कोई रिस्क है तो मुझे बता दीजिए, मैं जरूर उसको एड्रेस करना चाहूंगा। उस वक्त तो रियल होता है ना डॉक्टर साहब? जी, तो मैं तो यही तो तब्दीली अर्ज करना चाहूंगा। तो दर्द कैसे कम करूं? हाँ, अब ये है कि मुझे अलार्म पे भी तो काम करनी है ना, तो वो अस्पताल जाके नहीं होंगी अलार्म पे काम, वो मैंने आपको सिखाना है एक तरीका जिससे कि इसको अलामतों को काम कर सकते, उन अलामतों को, और आप अलामतें अपने जेहन में रखिएगा। अब मैं आपको एक टेक्निक सिखाऊंगा, वो टेक्निक आप लोग स्टूडेंट्स भी सीखिए कि जब भी किसी शख्स को आप देखें कि वो बहुत ज्यादा एंजाइटी में है, तो याद रखिए कि उसके ये जिस्म के मुख्तलिफ हिस्से जहां जहां गए हुए हैं ना, ये एक बैलेंस में काम कर रही है, यानी बैलेंस है सिंपथेटिक नर्वस सिस्टम का विद विच सिस्टम? पैरासिम्पथेटिक। यानी कि अगर पैरासिम्पथेटिक स्टिमुलेशन शुरू हो जाए तो फिर सिंपथेटिक सिस्टम ड्रॉप होना शुरू होता है और पैरासिम्पथेटिक डोमिनेट करना शुरू कर देता है। तो लेकिन आप मरीज को तो इस पैरासिम्पथेटिक को सिंपथेटिक कहानी नहीं सुना सकते ना, उनको आपने कैसे बताना है वो देखिए। तो जनाब हम क्या करते हैं कि कुछ ऐसी एक्सरसाइजेस करनी शुरू करते हैं उस वक्त, जिससे हमारा ये जो निज़ाम जो मैं मेडिकल स्टूडेंट्स को बता रहा हूँ पैरासिम्पथेटिक निज़ाम, वो स्टिमुलेट हो जाता है। अभी तो सिंपथेटिक हुआ था ना, तो जैसे एक अलार्म सेंटर है इस तरह आप समझें एक 1122 सेंटर, एक रिलैक्स करने का, मोहब्बत का, प्यार का, ख्याल का सेंटर भी है। उस ख्याल के सेंटर को जिससे आप स्टिमुलेट कर लेंगे, तो उसका तरीकेकार ये है कि आप जब भी ये कैफियत आपको हो तो बजाय हॉस्पिटल रश करने के जो आपने तय कर लिया नहीं करें, तो आप उस वक्त सबसे पहले कोशिश करें आप जरा ढीला करें, ढीला करें जिस्मानी तौर पर, उसको बिल्कुल ढीला छोड़ो। आप ये काम बैठ के भी कर सकती हैं,
आप अपने कालीन पर भी बैठ के कर सकते हैं, और कालीन पे बैठ के या अपनी कुर्सी पर बैठ के ये सब, ये ऊपर के धड़ को सीधा रख लेना है, ठीक है, और इस तरह सांस लेना है। इसमें आप देखिएगा तीन हिस्से हैं सांस के, छह की गिनती तक सांस को अंदर नाक से, छह की गिनती तक सांस को रोक लेना, और फिर एक विसल की कैफियत पैदा करते हुए मुंह से उसे। तो सांस आ ही नहीं रहा मुझे जी, तो फिर सांस आना क्यों बंद हुआ है? क्योंकि आप समझ रहे हैं कि ये असली सांप है, तो असली सांप को देखो किसको सांस आ सकता है? असली सांप को देख के तो किसी को सांस नहीं आ सकता। लेकिन जब आपने सोच में तब्दीली, इसलिए मैंने पहले कहा है आपसे सर, एक्सरसाइज ये हुई तब हो सकती है जब आपकी सोच में तब्दीली आ, तब रबड़ के सांप को देखकर तो फिर लंबा सांस लिया जा सकता है जी। कोशिश कर सकते हैं, कोशिश कर, एक दफा मैं आपको यहाँ कोशिश करवा के भेजू, यहाँ ये एक्सरसाइज को सीख ली जो मैंने आपसे बताई। इसी तरह आप गूगल पर जाकर बहुत सारी एक्सरसाइज ऐसी भी हैं जिनसे आप जिस्म को ढीला करना और सख्त करना, उसको प्रोग्रेसिव मस्कुलर रिलैक्सेशन कहते हैं, उससे भी यही कैफियत पैदा होती है, यानी कि वो वाला हिस्सा जो इस सेंटर के ऑपोजिट काम कर रहा है वो एक्टिवेट हो जाता है। तो जिस वक्त हम लंबा सांस लेते हैं तो हमारे जो लंग्स हैं ये फूल जाते हैं, फूल जाते हैं, तो एक नर्व है जो यहाँ से ऊपर मैसेज लेकर जाती है फॉर द पैरासिम्पैथेटिक स्टिमुलेशन। ये नर्व्स फीड इन हो रही होती हैं थ्रू वेगस नर्व, वेगस इज अ पैरासिम्पैथेटिक नर्व, तो वो जब आप ऊपर जाएंगी तो जाके पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम को ऑन कर देंगी। तो हम जब लंबी सांस लेते हैं तो उसके एक फिजियोलॉजिकल और बायोकेमिकल रीजन है उस तरह से उसके होने का। तो बेसिकली आपने सांस लेनी शुरू की इस अंदाज से, और फिर कोशिश की कि बगैर किसी अटैक के रोजाना, अगर आप नमाज पढ़ती हैं तो हर नमाज के साथ 5 से 10 मिनट ये एक्सरसाइज की प्रैक्टिस शुरू करें, ताकि आप एक्सपर्ट हो जाए कि जब भी आपको नकली सांप दिखाई दे तो आपके पास उसका बीन बजाने का तरीका हो। और बीन बजाने का तरीका ये है जो मैंने आपको बताया कि आपने लंबा सांस लिया, सांस को रोक लिया और मुंह से बाहर निकाल लिया। तो ये जना दो चीजें मैंने आपके सामने रखी, रिलैक्सेशन ट्रेनिंग का एक तरीका मैंने आपको सिखाया, और मैंने आपसे कहा कि और भी तरीके आप सीख सकते हैं, और सोच में तब्दीली का ये, तो दोनों चीजों को मिला के, एक तो आपने कॉग्निशन चेंज की, दूसरी आपने अपना बिहेवियर चेंज किया, अपना बिहेवियर, अस्पताल नहीं जाना, वहीं बैठना, खुद मैनेज करना है कैसे करना है उसकी सारी तफसील बता। अगर मुझसे सांस रोका नहीं जा रहा है इतनी देर, तो फिर आप ये कर सकती हैं कि जिस्म को ढीला रखने की और सख्त करने की जो मैंने आपको एक्सरसाइज बताई वो आप सीख सकती हैं, मैं अभी आपको सिखा भी दूंगा अगर आप कहें, लेकिन आप उसको गूगल से भी सीख सकते हैं, ठीक है। ओके, अब जनाब तीसरी चीज जो बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ तक ये सब क्लियर हुआ जी, रबड़ के सांप का कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो गया, अब हम जरा आ जाएं कि क्या इसके लिए कोई दवाई भी तजवीज की जा सकती। तो मैंने ये देखा था कि आपकी प्रॉब्लम के साथ साथ, यानी पैनिक अटैक्स के साथ साथ, ये जो कैफियत रही है इसने आपको पिछले 3 साल में बदल के रख दिया अपने जज्बात के हवाले से। तो अक्सर हम तकरीबन 70% लोगों में जिन्हें पैनिक डिसऑर्डर होता है, ये देखते हैं कि उनको साथ साथ डिप्रेशन का मर्ज भी हो जाता है। तो मुझे अलामत नजर आ रही है डिप्रेशन की आपके अंदर, तो हम जो आपको दवाई तजवीज करना चाहते हैं दो तरह की, एक मैं आपको दवाई तजवीज करना चाहता हूँ, ठीक है, उसका नाम है पैरोक्सीजन। बहुत सारी दवाएं इसके लिए इस्तेमाल होती हैं, लेकिन एक दवा जो आमतौर पर हम इस्तेमाल करते हैं ये, तो लेक्सो खा रही थी। अच्छा, मैं उसकी तरफ आता हूँ। तो ये जो दवाई है ये कम से कम दौरानी है इसका 6 महीने का, और इसको इफेक्टिव होने में 10 से 15 दिन और बाज का 3 से 4 हफ्ते भी लग जाते हैं। ये जो दवाई मैं जो प्रिस्क्रिप्शन आपको लिखे देंगे, ठीक है, इसकी एक गोली सुबह के वक्त नाश्ते के बाद आप शुरू करेंगे। लेक्सोटेनिल जो आप अक्सर बीच बीच में खाती हैं, उसकी वजह मैं 14 दिन के लिए एक खास डोज में इसकी तफसील लेकर आपको दूंगा। 14 दिन में इसको हम आहिस्ता आहिस्ता इस्तेमाल करके छोड़ दें, तो इसमें इंशाल्लाह इम्कान हैं कि इस दवाई के साथ सोचने का तरीका तब्दील करके, ठीक है, और सांस लेने के इस तरीके से आप अपने पैनिक अटैक्स पर बहुत हद तक काबू पाने में तकरीबन 2 से 4 हफ्ते में कामयाब हो जाएंगे। हम आपको दोबारा देखना चाहेंगे, इस दौरान में मैं कुछ लाइफस्टाइल चेंजेस भी आपको सजेस्ट करना चाहूँगा।
उसमें सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि आपके सोने जागने के मामूलात को बहुत बड़ा दखल है। मुझे आपने बताया था कि आप रातों को जागती और दिन को सोती, तो अगर इस इलाज के दौरान आपके लिए मुमकिन हो दफ्तर से इस इजाज़त को तलब करना कि आपकी रूटीन को नॉर्मलाइज करने की, जो इस इलाज के शुरू के हिस्से में कम अज़ कम हम जो नॉर्मल फिजियोलॉजी है वो ये है कि दिन में ज़्यादा और रात को सोया जाए, उसकी मामलात की तरफ हम आपको ले जाना चाहें। उसने वक्त पर सोना, वक्त पर सुबह उठना, यानी तकरीबन 10 बजे से लेकर सुबह 7 बजे तक नींद का टाइम ये रखना, दिन में तकरीबन 35 मिनट से लेकर 1 घंटे तक वर्जिश, रात का खाना जल्दी खाना और ऐसा जो कि आसानी से हजम हो जाने वाला हो वो खा लें। इससे क्या होगा कि आप ओवरऑल आपकी जो फिजियोलॉजी है उसमें ये वाले जो सेंटर्स हैं सिंपैथेटिक और पैरासिटिक डिस्टर्ब नहीं, इनको कोई तहरीक नहीं मिलेगी। तो ये जो अलामात हैं, ये जो आपको महसूस होती हैं, इसमें इस बात का भी दखल बहुत ज़्यादा है कि आपका लाइफ स्टाइल, ये लाइफ स्टाइल की तब्दीलियाँ जिनका मैंने आपसे जिक्र किया ये बहुत बड़ा रोल प्ले करती हैं। फिर आपको मालूम है कि हमारे यहाँ जो कैफियत ये होती है कि आप अच्छे लोगों से मिले, ऐसे लोगों से मिले जो आपको खुश रखते, ठीक है, ऐसे दिन में इबादत या ऐसे तरीके का जिनसे आप पुरसकून महसूस करते हैं, बाद लोग इबादत से करते हैं, बाद लोग मौसीकी से करते हैं, बाद लोग दोनों से करते हैं, तो वो चीज़ें जो कि आपके नर्व्स को ज़्यादा सूद कर सकती हैं, रिलैक्स कर सकती हैं, ताकि ये जो आपका नर्वस सिस्टम एज पर चला गया है इन स्ट्रेसेस की वजह से वो वापस अपनी जगह पर चला जाए और इतना हाइपरसेंसिटिव ना रहे जितना वो इस वक्त है। तो फिर ये जिंदगी गुजारने के तरीके तब्दील करने से, दवाई के रेगुलर इस्तेमाल करने से, एक्सरसाइज करने से और सोच की तब्दील करने से पैदा करने से आप अपने पैनिक डिसऑर्डर को बहुत अच्छी तरीके से मैनेज कर सकते। मैं आपके साथ रहूँगा इस सारी सूरत हाल में और असिस्ट करता रहूँगा। आपको एक नंबर भी दूंगा, ठीक है, ये नंबर इसलिए नहीं है कि आप इस वक्त उसी वक्त जब अटैक हो तो इस पर फ़ोन करना शुरू करें। इस पर अगर आप मुझे कामयाब तरीके से मैनेज अपने किसी अटैक को करके मैसेज भेजेंगे कि आपने कामयाबी से अपने पैनिक अटैक को खुद मैनेज किया, तो मुझे बहुत खुशी होगी और मैं उसको रजिस्टर करूंगा और आपको बताऊंगा कि आपका वो मैसेज पढ़ के मुझे कितनी खुशी हुई। और अगर ये ठीक ना हो रहा होगा डॉक्टर साहब, फिर मैं क्या करूं? जी तो हम दोबारा मिलने वाले हैं उस दौरान में फोन कर जी, अगर सूरत हाल ऐसी हो कि आप देख रहे हैं कि दवाइयों के असर साथ हो रहे हैं या खुदा न खास्ता जो मैंने तरीके कार बताएं ये काम नहीं कर रहे, तो इस पर आप मैसेज कर सकती हैं, मैसेज कर सकती हैं। लेकिन अगर आपको किसी और डॉक्टर के पास रेफर करना है, एमरजेंसी भेजना है या कोई और टेस्ट कराने हैं, तो वो मेरी गुजारिश होगी कि आप मुझे जब मिल लेंगी तो मैं आपको रेफर करूँगा उन डॉक्टर्स के पास या उन टेस्ट के लिए। अपनी तरफ से आप खुद ऐसा करना शायद मुनासिब नहीं होगा और उससे आपको मदद नहीं मिलेगी, ये काम आप पहले भी कर चुके, ठीक है? ठीक है, तो बहुत शुक्रिया आपकी हिम्मत को मैं दाद देता हूँ कि आपने इतनी हिम्मत से इतने सालों तक इस बीमारी को, आपको लगता है कि आप कंफर्टेबल हैं और मेरी बातें आप तक पहुँच गई हैं? I mean, I'm hopeful. अच्छा, यानी आपको एक उम्मीद पैदा हुई है जी। इस हवाले से ठीक हो जाने जी, मतलब मैं, let's see, 2 weeks I'll give it a shot. Okay. And see. Oh. बहुत शुक्रिया, थैंक यू जी। जी जनाब, सो वी हैव क्वाइट अ फ्यू पार्टिसिपेंट्स, सो आई एम ओपन टू नाउ, अपने आप को आप अनम्यूट कीजिए एंड फील फ्री, यू कैन आस्क क्वेश्चंस ऑन इन द चैट बॉक्स, बट यू कैन आल्सो आस्क क्वेश्चंस डायरेक्टली बाय अनम्यूटिंग योरसेल्फ। वी विल स्पेंड द नेक्स्ट 15 मिनट्स और सो आस्किंग क्वेश्चंस एंड एक्सप्लेनिंग व्हाटएवर आई हैव डन। जी, आप भी मुझे बता सकती हैं रेशम, अगर कोई सवाल हो और मुझे उसका जवाब देना। जी आप तो शुरू रखिए बैठे। जी कोई सवाल? जी डॉक्टर साहब, आई डू हैव एन ऑब्जर्वेशन, कैन यू हियर मी? जी जी प्लीज, यू कैन।
अच्छा, इसमें पैनिक और एंग्जाइटी अटैक्स को क्या आप एक ही कैटेगरी में डालेंगे या डिफरेंट चीज है ये? एक जरा क्लैरिफिकेशन चाहिए थी, उसके बाद मैं आपको अपनी ऑब्जर्वेशन बताऊंगी। जी देखिए, बेसिकली पैनिक डिसऑर्डर जो है ये एंग्जाइटी ही की एक फॉर्म है। फर्क सिर्फ ये होता है कि जो जनरलाइज्ड एंग्जाइटी है उसमें जो एंग्जाइटी का मरीज है वो मुसलसल थोड़ा सा एज पे रहता है, यानी वो आम लोगों की निस्बत ज्यादा घबरीला, जल्दी से टेंस हो जाने वाला, उसके अंदर अंदेशे और खौफ की कैफियत अक्सर प्रीडोमिनेंटली उसकी स्टेट ये रहती है कि वो हल्का हल्का डरा हुआ सहमा हुआ हर वक्त चल रहा होता है। पैनिक डिसऑर्डर का मरीज इस अटैक और उस अगले अटैक के दरमियान बिल्कुल नॉर्मल होता है, उसको बाज़कर भूल जाता है कि उसको पैनिक अटैक हुआ था। सो जो इन बिटवीन पीरियड है वो डिसाइड करता है कि हम पैनिक डिसऑर्डर के साथ डील कर रहे हैं या जनरलाइज एंग्जाइटी के साथ डील कर सकते हैं। बिकॉज आपका बहुत अच्छा सवाल है कि बाज़कर ये होता है कि जो टेंस रहने वाला शख्स है उसकी एंग्जाइटी ही किस वक्त ऊपर चली जाती है, तो क्या वो पैनिक डिसऑर्डर है? नहीं, वो पैनिक डिसऑर्डर नहीं है, वो जनरलाइज एंग्जाइटी ही किसी वक्त शिद्दत इख्तियार करती है और एक क्रिसेंडो को हिट करती है। जब क्रिसेंडो को हिट करती है तो उस वक्त अलबत्ता ये सारी अलामत जो मैंने बताई हैं अभी जो बोर्ड पर लिखी हैं ये उस पर जाहिर होनी शुरू हो जाती है ज्यादा शिद्दत के साथ। लेकिन फर्क क्या है कि वो थोड़ी थोड़ी वो अलामत जिंदगी के रोजमर्रा में भी महसूस कर रहा होता है, उसकी धड़कन के बारे में कॉन्शियस रहना, सांस कभी घुट के आना कभी ठीक हो जाना, हल्के हल्के लेवल पर ये मुसलसल कैफियत भी रहती है। एक चीज मैं यहाँ और भी वाजे आपसे कर दूं कि बाज़कात पैनिक डिसऑर्डर के मरीज जिस माहौल में उनको पहला अटैक होता है या दूसरा अटैक या तीसरा अटैक होता है उसके बारे में फोबिक हो जाता है। मसलन अगर किसी को पहला पैनिक अटैक जो है वो बाथरूम में हुआ है और उन्होंने कुंडी लगाई हुई थी और कमरा जब उन्होंने बंद किया और शावर खोला तो अटैक हुआ, तो आइंदा वो शावर लेने से घबराने लगेंगे, बाथरूम में कुंडी नहीं लगाएंगे। बाज लोगों को अगर ये अटैक लिफ्ट में हो गया तो आइंदा वो लिफ्ट में नहीं बैठेंगे, अगर उन्हें ये अटैक बस में हो गया आइंदा बस में नहीं बैठेंगे, ड्राइविंग के दौरान हो गया तो ड्राइविंग करना छोड़ देंगे। तो वो उस चीज के बारे में फोबिक भी हो जाते हैं। और बाज लोगों में ये सूरत हाल होती है कि अगर उन्हें कहीं बाहर ये अटैक हुआ हो तो वो बाहर जाना ही बंद कर देते हैं, यानी बिकम एगोराफोबिक, बाहर निकलने या खुली फिजा में उनको लगता है कि मैं नहीं जाऊँगा, घर में बस रहूँ, घर वालों के करीब रहूं। फिर आस्ते आस्ते ये कैफियत भी हो जाती है पैनिक डिसऑर्डर के लोगों में कि वो कभी घर से और उन जगहों पर जाने से परहेज करना शुरू कर देते हैं जहां उन्हें लगे कि वहां तो कोई डॉक्टर ही नहीं है, वहां तो कोई अस्पताल ही नहीं है। ये कैफियत लेकिन आम एंग्जाइटी के लोगों को भी होती है, वो भी ऐसी दूर दराज जगहों पर जाने से घबराते हैं जहां उन्हें लगे कि उनको हेल्प नहीं मिलेगी या उनको खुदा न खास्ता कोरोना हो जाएगा वहां पर जाकर, या तो वो तो फिर एंग्जाइटी की सूरत हाल है लेकिन पैनिक में। जी आपका दूसरा भी सवाल था मिसेस उस्मान। जी इसका दूसरा हिस्सा ये है कि देयर इज यू नो अ फ्यू पॉइंट्स और टिप्स दैट आई हैव रेड एंड आई हैव बीन टॉट एंड आई हैव बीन टीचिंग टू पीपल विद दिस काइंड ऑफ अ डिसऑर्डर विद सम सक्सेस, जस्ट वांटेड टू कंफर्म विद यू। मैम बहुत खुशकिस्मत हैं कि आप हमारे फोरम का हिस्सा हैं और रेगुलरली पार्टिसिपेट भी करती हैं और हम आपसे सीखना चाहेंगे, अगर आप मुझे भी और हम सब जो पार्टिसिपेंट्स हैं यहाँ हमें कुछ आप पढ़ाएं इस बारे में और क्या क्या अच्छे टिप्स दिए जा सकते हैं। थैंक यू जी, दैट्स वेरी काइंड ऑफ यू। जो एक चीज अक्सर लोगों को मैंने देखा है कि हेल्प करती है लेकिन बिकॉज आई एम नॉट मेडिकल स्पेशलिस्ट इसलिए आई एम नॉट श्योर कि क्या ये वाकई पैनिक में हेल्प कर जाती है या कि कोई माइल्डर फॉर्म है उनका जिसके अंदर उनको हेल्प कर जाती है, वो ये है कि जैसे लोगों को बाज़ुकात फ्लाइंग में फॉर एग्जांपल ये स्पेशली फ्लाइंग के दौरान ये इफेक्टिव रहा है ये टेक्निक, पैनिक हो जाता है तो उसके लिए बेसिक सी प्रैक्टिस ये थी कि आप अपने अराउंड देखें और कोई 5 ऑब्जेक्ट्स जो कि ब्लू कलर के हैं फॉर एग्जाम्पल या पिंक कलर के हैं फॉर एग्जाम्पल, उनको आप देखें और उनकी लिस्ट बना लें और लिख लें और या इस तरह के आप कोई और चीज आपका आपको यानी कि माइंडफुल होने की तरफ लगाने के लिए शॉर्ट प्रैक्टिसेस, ऑब्वियसली नॉट ऑफ अ वेरी लेंथी ड्यूरेशन, वो बताई जाती हैं। प्लस एक और चीज वो जो EMDR में भी और उसके अलावा गाइडेड विजुअल इमेजरी में भी हमने की हुई है बहुत दफा कि आप अपने लिए एक सेफ हेवन
या एक सेफ प्लेस का इंतखाब करके रखते हैं ड्यूरिंग योर नॉर्मल रूटीन की प्रैक्टिसेस, जैसे आपने अभी बताया कि ये ब्रीदिंग वगैरह नॉर्मल डेज में भी कर लेनी चाहिए, तो पैनिक अटैक की बिगनिंग जैसे ही आपको आसार होते हुए नजर आए एंड यू हैव गिवन दीज एफर्मेशंस टू योरसेल्फ के दिस कंडीशन इज नॉट डेंजरस, इट कैन बी अनप्लेजेंट बट इट इज इन नो वे गोइंग टू हार्म मी, इट्स नॉट डेंजरस एट ऑल एंड आई विल जस्ट लेट इट कम एंड पास एंड इट विल गो अवे बाय इट्स ओन सेल्फ, और उसके बाद आप स्लोली एंड ग्रेजुअली अपने आप को अपनी उस सेफ हेवन की तरफ माइंड को लाने की कोशिश करें. आफ्टर सम प्रैक्टिस दिस इज समथिंग व्हिच हैज हेल्प्ड अ फ्यू पीपल. अब आई डोंट नो कि आप, क्योंकि मैंने शुरू का हिस्सा थोड़ा सा मिस किया प्रोग्राम का, तो इसमें जिस पैनिक अटैक की आप बात कर रहे हैं, क्या आपका ख्याल है कि उसमें इतनी काबू रहता है सेंसेस पे कि आप सेफ हेवन के बारे में सोच सकें या उधर जा सकें, या कि ये प्रोग्रेसिव मस्कुलर रिलैक्सेशन और ब्रीदिंग दिस इज द ओनली वे आउट. अच्छा, ये दोनों सजेशंस आपके बड़े जबरदस्त सजेशंस हैं, और खास तौर पे ये तो बहुत ही अच्छा जुमला है जो आपने हमें सिखाया कि अगर मरीज को ये बता दिया जाए, और पर्टिकुलरली जो यहाँ हमारे पास स्टूडेंट्स बैठे हुए हैं उनको हम ये कहेंगे कि इसको ज़हन में रखें कि ये एक ऐसी कैफियत है जो मेरे ऊपर इस तरह से आ रही है जैसे कोई आंधी आती है और ये आंधी आके गुजर जाएगी और मुझे सिर्फ एक दरख्त के साए में बैठ जाना है इस दौरान में, और कोई आंधी ऐसी तो नहीं होती कि जो हमेशा रहती है, तो ये आएगी और गुजर जाएगी और ये मुझे नुकसान नहीं पहुँचा सकती. बहुत अच्छा जुमला है और ये हमें आपने सिखाया, बहुत शुक्रिया. लेकिन मैं आपसे ये जरूर अर्ज करूँ कि माइंडफुलनेस एक्सरसाइजेस जनरली इंसान को काम डाउन करने में बहुत अच्छा और पॉजिटिव रोल प्ले करते हैं, और उसी तरह की जैसे आपने बताया कि नीले रंग की चीजों को गिन लें, यानी हाजिर में चले जाएं, क्योंकि एंजाइटी और पैनिक में फ्यूचरिस्टिक कंपोनेंट बहुत ज्यादा होता है. ऐसे हो जाएगा, मैं मर जाऊंगा, मैं पागल हो जाऊंगा, मुझे स्ट्रोक हो जाएगा, गागेगी बहुत ज्यादा होता है. तो उसको हाजिर में कर लेने से एकदम बेहतर हो जाएगा आदमी. लेकिन मुश्किल सिर्फ ये है कि पैनिक अटैक्स के अंदर अचानक होता है सारा कुछ, और उस वक्त इतना सीवियरली डिस्ट्रेस्ड होता है आदमी और इतना ज्यादा घबराया हुआ होता है कि उससे वो ये बातें फोकस करना मुश्किल हो जाती है. इसलिए हम यहाँ से शुरू करते हैं कि वो सोच के लेवल पर पहली तब्दीली लाए और फिर ब्रीदिंग जो उसको वो बहुत आसानी से कंट्रोल कर सकता है, ताकि वो जो एड्रेनलिन का रश आ रहा है बॉडी में वो कम हो जाए, यानी पैरासिम्पैथेटिक स्टिमुलेशन कर ले. तो इन बिटवीन द अटैक्स ये जो डिस्ट्रैक्शन क्रिएट करना, माइंडफुलनेस की एक्सरसाइजेस सीखना, ये बहुत ही कारामद तरीके हैं एंजाइटी को रिड्यूस करने के. थैंक यू वेरी मच फॉर टेलिंग दैट टू अस. जी जनाब, थैंक यू जी, थैंक यू वेरी मच. ओके, पैनिक अटैक में ऑर्गेनिक कॉजेज क्या हो सकते हैं जिनसे ये कैफियत हो? तो सबसे कॉमन कंडीशन जो कि खुद पैनिक अटैक की मिमिक करती है इज द एग्जैक्ट व्हाट द पेशेंट सेज, एंड दैट इज मायोकार्डियल इंफार्क्शन. सो एक्चुअली मायोकार्डियल इंफार्क्शन है और हम ये समझ रहे हैं पैनिक है. ये एक बहुत डिफिकल्ट तो ऑर्गेनिक कंडीशन है जो कि मायोकार्डियल इंफार्क्शन है. इसी तरह एक कंडीशन होती है जो कि डॉक्टर्स हैं फोरम पे तो वो समझ जाएंगे, उसको कहते हैं क्वाप्टेशन ऑफ एओर्टा, ये डायसेक्टिंग एनोरिज्म ऑफ एओर्टा. तो उसमें बहुत शदीद सीवियर पेन होता है, लगता है मैं मर जाऊंगा अभी, और उसकी बहुत हाई फर्टिलिटी रेट, अप टू 70% पीपल डाई बिकॉज ऑफ दैट एज वेल. सिमिलरली जो स्ट्रोक एंड एवोल्यूशन होती है उसके अंदर भी इंसान को ये वेरी फीलिंग इसी तरह से होती है, और वो लाइट हेडेड फील कर रहा होता है, फ्लश फील कर रहा होता है. सर में आए हेलो
आई एम सॉरी जी, वो बीच में पैनिक अटैक हो गया शायद कंप्यूटर को, तो चुप्पी हो गया बिल्कुल। बहरहाल अब हम दोबारा ऑनलाइन हैं। जो सवाल जी ऑर्गेनिक कंडीशंस के बारे में था, जैसे मैंने ड्रग ओवरडोजेस के बारे में, ड्रग रिएक्शंस के बारे में भी आपसे जिक्र किया, उनसे भी ये होता है। जनरलाइज्ड एंजाइटी अगर एक मेजर डिफरेंशियल हो पेशेंट में, पैनिक के मरीजों में, तो उनमें और साथ डिप्रेशन भी हो रहा, तो आपको एंडोक्राइन डिसऑर्डर्स को जरूर कंसिडर करना चाहिए। वेरियस टाइप्स ऑफ एंडोक्राइन डिसऑर्डर्स कैन ऑल्सो मिमिक, और उसमें खासतौर पर थायराइड, कॉर्टिसोल रिलेटेड जो एड्रेनल ग्लैंड है उसके इश्यूज, पिट्यूटरी इश्यूज ये होते हैं। सीवियर हाइपोग्लाइसीमिया विच कैन अकर ऑन अकाउंट ऑफ अ सडन अपसर्ज ऑफ इंसुलिन विच इज सीन इन इंसुलिन रिलेटेड ट्यूमर्स और इंसुलिनोमास। अर्ली मॉर्निंग सुबह 4:30-5 बजे अचानक अपसर्ज होगी, इंसुलिनोमा इंसुलिन स्क्रीट करेगा, उससे सीवियर हाइपोग्लाइसीमिया रीचिंग टू ब्लड ग्लूकोज लेवल्स अबाउट 20-30, 35-40, rapid fall, and sometimes I have myself diagnosed a couple of cases in my life of insulinemia as a psychiatrist because they came with panic. और जब हमने उनकी मैंने history ली तो पता चला कि उनके खास वक्त पे attack होता है, वो usually सुबह होता है। उस वक्त हमने उनका blood glucose कराया और पता चला कि उनके blood glucose levels जो थे वो blood glucose 28 था। एक patient की बेगम एक पेशेंट थे, उनके मियाँ जो थे वो बहुत तंग थे डॉक्टरों से, बहुत बुरा वाला कहते थे कि भी मेरी बीवी को साइकेट्रिक पेशेंट कहते हैं सारे, हालांकि उनका ज़ाती ख्याल भी यही था, लेकिन बहरहाल वो ये प्रॉब्लम नहीं समझते थे अपनी बेगम के बारे में कि उन्हें कोई पैनिक अटैक्स हैं, तो वाकई नहीं थे, उनको इंसुलिनोमा था। वो डायग्नोज हुआ और ऑपरेट हुआ और माशाल्लाह आज तक बहुत सेहतमंद है, अच्छा फील कर रहे। इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट एंड अ गुड क्वेश्चन समबडी हैज आस्क्ड। How can we help person who's having a panic attack? तो ये मेरे ख्याल में पिछले 1.5 घंटे से हम यही कोशिश कर रहे थे बताने की, तो खैर रिपीट शायद करना मुमकिन ना हो सारे के सारा। ये हमने कुछ तफसील यहाँ लिखी हुई है, इसमें 1-2-3 स्टेप्स हैं, उनकी तरफ अगर आप नज़र चली जाए, और फिर हमारी ये रिकॉर्डिंग भी अवेलेबल होगी, हम अपनी वेबसाइट पर भी इसको लगाएंगे, तो वहाँ से आप पढ़ लीजिएगा। अब पूरा लेक्चर ज़रा रिपीट करना मुश्किल हो जाएगा, पैनिक अटैक को कैसे मैनेज करना है। डिस्टर्ब स्लीप एंड ड्रीम्स कंसिस्टेंटली रिपोर्टेड, जी बिल्कुल सही कहा आपने, नींद डिस्टर्ब हो जाती है बहुत सारे लोगों में, लेकिन ये डिस्टर्बेंस ऑफ स्लीप और जो पैनिक अटैक्स के अंदर आमतौर पर उनमें होती है जिनके अंदर को मॉर्बिड डिप्रेशन होता है। मैंने आपसे अर्ज किया था कि अप टू 70% पीपल विद पैनिक डिसऑर्डर कैन बी डिप्रेस्ड एज वेल। सो एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा असेसमेंट का ये होता है कि कभी पैनिक डिसऑर्डर क्योंकि विच इज़ वेरी इजी टू डायग्नोज, उसमें आप असेसमेंट ऑफ डिप्रेशन ना भूलिएगा, असेसमेंट ऑफ सुइसाइड ना भूलिएगा। अमंग्स द एंजाइटी रिलेटेड डिसऑर्डर्स पैनिक डिसऑर्डर इज राइट एट द टॉप एज फार एज सुइसाइड इज कंसर्न। तो सुइसाइड असेसमेंट, डिप्रेशन की असेसमेंट बहुत ही जरूरी है। कैन वी सजेस्ट चेंजेस इन ड्यूटी फॉर अ पेशेंट टू हायर अथॉरिटीज विद डिप्रेसिव इलनेस एंड स्लीप प्रॉब्लम्स? व्हाई नॉट, इफ यू थिंक दैट दिस पर्टिकुलर resetting of the hypothalamic rhythms and diurnal variations would help the patient, please go ahead and do that. That's the best thing that you can do for your patients. Assist them, make sure that you make a patient feel that you are his ally and you are there to help and assist this person. थोड़ा सा बाज का, अगर आप फौज के लिए काम करते हैं तो हमारे यहाँ आपको पता है कि कुछ और भी मसाइल होते हैं, कभी मैनिपुलेशन एलिमेंट भी थोड़ा बहुत होता है, लेकिन वहाँ भी गहराई में जाइएगा समझने के लिए कि अगर ये शख्स अवॉइड कर रहा है अपनी ड्यूटी को तो उसके पीछे भी कोई ना कोई साइकोसोशल रीजन होगा, उसको आइडेंटिफाई कीजिएगा। डोंट जंप इन टू द कॉन्सेप्ट ऑफ लिंगरिंग व्हेन इट कम्स टू पैनिक अटैक्स, दैट शुड बी योर लास्ट डिफरेंशियल एवर एज अ सेंसिबल मैच्योर मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल। Well, how we can handle the patient in PNS anxiety or PNS depression?
सॉरी सर, माय अपोलॉजीज, मैं सुन नहीं सका आपको सही सवाल, थोड़ा सा माइक के करीब आकर। पीएनएस में बहुत सारी खवातीन को डिप्रेशन और एंजाइटी होती है, पैनिक अटैक तो नहीं? अच्छा अच्छा जी जी, पीएनएस एंजाइटी और डिप्रेशन, प्रीमेंस्ट्रुअल सिंड्रोम की बात कर रही हैं आप? जी जी सर, बहुत सीवियरिटी पे होता है और हम देते हैं। जी सर, एक तो जी प्रीमेंस्ट्रुअल सिंड्रोम की अपनी मैनेजमेंट है, और कभी मौका मिला तो हम प्रीमेंस्ट्रुअल सिंड्रोम के को एक बाकायदा प्रॉब्लम के तौर पर, इतना कॉमन है तो उसको डिस्कस भी कर लेंगे। लेकिन दो तीन चीजें जो कि इमीडिएटली बताना जरूरी है, ये कि एक तो सॉल्ट रिस्ट्रिक्शन वर्क्स ब्यूटिफुली इन प्रीमेंस्ट्रुअल सिंड्रोम, कि अगर 7 days पहले पीरियड्स की अगर डेट्स एस्टेब्लिश्ड हैं तो उसमें सॉल्ट रिस्ट्रिक्शन हो जाए तो एक जनरल लेवल ऑफ ब्लोटमेंट जो हो रही होती है वो भी कम हो जाती है, और उससे इरिटेबिलिटी और एंजाइटी कम हो जाती है। बास लोग जो है ना वो एक ड्रेड से देख रहे होते हैं, मतलब उनकी जो कॉग्निशन है ना अबाउट मेंस्ट्रुअल साइकिल, विच इज अन परफेक्टली हेल्दी नॉर्मल फिजियोलॉजिकल रियलिटी, उसके बारे में उनका जो सोचने का तरीका होता है, उनकी कॉग्निशन होती है, वो ये होती है कि ओ माय गॉड व्हाट अ हॉरिबल थिंग इज अबाउट टू हैपन टू मी फॉर द नेक्स्ट 7 days। सो दिस कॉन्सेप्ट हैज टू बी चेंज्ड, सो वी कॉल इट अ कॉग्निटिव शिफ्ट अबाउट मेंस्ट्रुएशन, टू सी इट लाइक अन इम्पॉर्टेंट टेस्टिमनी ऑफ अ हेल्दी यंग रॉबस्ट लेडी दैट यू आर। तो उसके साथ अपनी एसोसिएशन को एक अच्छा एसोसिएशन बनाना वो बहुत इंपॉर्टेंट है। हमें बचपन से इसके बारे में इतने तवाहमात रखे गए हैं, ये गलाजत है, ये पता नहीं क्या है, और अजीब अजीब किस्म के उसके बारे में अवहम पाए जाते हैं माशरे में मेंस्ट्रुअल साइकिल के हवाले से, और देयर फॉर उनकी कॉग्निशन ही ये होती है कि तबाही आने वाली है, एक डार्क डेज शुरू होने वाले हैं जिंदगी के मेरे 5-6। तो उसके बाद तो फिर सागर है, प्री मेंस्ट्रुअल टेंशन का मतलब ये है कि ये एक अजाब आने वाला है, जैसे इम्तिहान आने वाला है, तो उससे पहले की जो एक कैफियत होती है उससे भी आप गुजरते हैं। सोचने का तरीका तब्दील करना भी बहुत जरूरी है, अदर देन दोस यू नो, एंड आई थिंक विद अ चेंज इन एटीट्यूड बहुत फर्क पड़ता है। और ये जो भी मिसेस पान बता रही थी आपको, विजुअल इमेजरीज एंड माइंडफुलनेस एंड हेयर एंड नाउ एंड स्टेइंग इन हेयर एंड नाउ एक्चुअली हेल्प्स यू नॉट थिंक ऑफ द ड्रेड दैट यू हैव इमेजिन्ड अबाउट दोस 5 days और 7 days, उससे भी बहुत फर्क पड़ेगा। जी जनाब, एनी अदर क्वेश्चन क्वेरी फील फ्री। अस्सलाम वालेकुम। जी मेरा क्वेश्चन था कि एक्चुअली मैं खुद इस चीज को अब महसूस कर रही हूँ, कुछ कुछ अरसे से मुझे खुद जो है, आपको मेरी आवाज क्लियर आ रही है सर? जी मेरी आवाज जी जी ठीक है। मैं खुद कुछ चीजों को कुछ दिनों से महसूस कर रही हूँ, मुझे खुद लगता है कि शायद मैं मुझे खुद फॉबिक हो रही हूँ, और वो इस हवाले से कि बंद जगह जो मुझे महसूस जाती हूँ मैं कहीं, या मैं सोचती हूँ कि मैं किसी बंद जगह पे हूँ तो मुझे बहुत घुटन महसूस होती है। और चूंकि कल मैं एक ऐसी जगह पे थी, एक ऐसे हॉस्पिटल में थी जो कि पूरी तरह से कवर्ड था, आई एम जस्ट अ स्टूडेंट, तो वो पूरा कवर्ड था और उसकी जो लिफ्ट थी वो भी पूरी पैक थी, तो मैंने इस चीज़ को फील करने की पूरी तरह कोशिश की कि मैं खुद कैसा महसूस कर रही हूँ। और मैंने खुद जो सबसे पहली चीज़ महसूस की वो ये कि मैं उस शीशे, क्योंकि शीशे भी वहाँ बिल्कुल पैक थे, मैं उस शीशे के पास गई, मैंने अतराफ में उन चीज़ों को ढूंढने की कोशिश की कि अगर मुझे ज़्यादा कुछ हुआ तो मैं इसको तोड़ सकती हूँ। और इसके अलावा मैं लिफ्ट में जब थी तब मुझे बहुत ज़्यादा अजीब महसूस हो रहा था, लेकिन मैंने खुद डीप ब्रीथिंग को उस वक्त किया, और वहाँ पे मेरे साथ और भी लोग थे तो मुझे ये था कि तो बहुत सारे हैं और लिफ्ट भरी है और बिल्कुल पैक है। तो मैं इस हवाले से आपसे जो गाइडलाइन लेना चाहती हूँ वो ये कि मैं खुद क्या माइंडफुलनेस जो है उसकी प्रैक्टिस ज़्यादा करूँ, और डीप ब्रीथिंग जो है उसकी ज़्यादा प्रैक्टिस करूँ, ताकि मेरे लिए वो ज़्यादा हेल्पफुल हो, क्योंकि मैं खुद ठीक होंगी तो दूसरों को गाइड कर सकूँगी। थैंक यू समीरा। सबसे पहले तो आपको सलाम है, मैं सलाम करता हूँ आपको कि आप एक बहादुर खातून हैं कि आपने साइकोलॉजिकल सिम्टम्स एक ओपन फोरम के ऊपर इतनी बहादुरी से और इतनी क्लैरिटी के साथ शेयर किए हैं, तो माशाल्लाह दैट्स वंडरफुल टू सी यू नो पीपल स्पीक सो ओपन अबाउट देयर साइकोलॉजिकल स्टेट्स एंड साइकोलॉजिकल सिम्टम्स।
So thank you very much for showing us the path that it's not a stigma to have a psychological symptom. It's not a stigma to feel fearful. दुनिया के बहादुर तरीन लोग जो हैं वो खौफ महसूस करते हैं और खौफ और बहादुरी साथ साथ जीते हैं, साथ साथ रहते हैं. So congratulations on being so clear and so straight about experiencing an anxiety state. जो आप describe करें ये panic के symptoms में तो नहीं आता. सिर्फ ये है कि मैं ये जरूर आपसे कहूंगा कि अगर ये repeatedly आपके साथ for several weeks at end ये कैफियत चलती रहती है तो फिर मैं आपको जरूर सजेस्ट करूंगा कि यू शुड टॉक टू अ मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल अबाउट इट इन डिटेल. फिलहाल मैं इतना ही कहूंगा कि अगर ये रिपीट होती हैं बार बार मुख्तलिफ सिचुएशंस में ये चीजें, सो इट्स अ गुड आइडिया टू डिस्कस इट इन मोर डिटेल. ठीक है सर, ओके, थैंक यू वेरी मच सर. जी जी. अच्छा, मशाल ने एक बहुत अच्छा सवाल पूछा है कि अगर वो ये इंसिस्ट कर रहा है कि ये साइकोलॉजिकल नहीं है और फिजियोलॉजिकल है तो आप बिल्कुल हाँ कहिए. हम तो बिल्कुल नहीं कह रहे हैं साइकोलॉजिकल है, हम तो कह ही रहे हैं कि ये फिजियोलॉजिकल. ये देखें, ये तो ब्रेन है, ये तो हमने तो उनको दिखाना है जनाब. आपने बिल्कुल साइकोलॉजिकल नहीं समझना, आप उनको ये दिखाइए कि इस जगह के ऊपर वो सेंटर होता है हाइपोथैलेमस का. बिल्कुल साइकोलॉजिकल नहीं है पैनिक डिसऑर्डर, ये तो फिजियोलॉजिकल है. हाँ, जो जो फैक्टर्स ऐसे हैं जो कि आपको एज करते हैं टुवर्ड्स डेवलपिंग अ पैनिक अटैक, वो फैक्टर्स में बहुत सारे नफसियाती उलझने और मसाइल और स्ट्रेसेस और हमारे सोशल इश्यूज और बहुत सारी और दिक्कतें आपके उस फिजियोलॉजिकल सेंटर को, ये जो सेंटर है जो कि बाकायदा बॉडी में ब्रेन में मौजूद है, आप इसको अगर आप जाके स्कैन करें तो देख सकते हैं, उसके उसकी तस्वीरें मौजूद हैं हमारे पास. इससे जो टेस्ट चाहिए आपको इस सेंटर को आइडेंटिफाई करने, वो बहुत एक्सपेंसिव टेस्ट है, इसे वो कराने की जरूरत नहीं होती. और वो तो सिर्फ उसी वक्त एक्टिवेट होते हैं जब अटैक होगा, तो उस वक्त आप कहाँ अपना स्कैन कराने निकल जाएंगे. तो इसलिए नहीं किया जाता, लेकिन एक्सपेरिमेंटली इट हैज बीन शोन व्हाट आई हैव सेड अबाउट ऑल दिस एज अ फिजियोलॉजिकल चेंज ऑफ फिजियोलॉजी इनटू अ पैथोलॉजिकल स्टेट. तो जनाब बिल्कुल आप उनकी हाँ में हाँ मिले, बड़ा इंटेलिजेंट मरीज है आपका जी. तो ये तो मैंने कहीं से नहीं कहा कि ये कोई साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर है. और ये इसी अजाब से, तो आपने सुना नहीं था कि वो जो पेशेंट हमारे साथ थी तो उन्होंने ये कहा कि मुझे उन्होंने आपके पास भेज दिया, मैं पागल हूँ यार, आपके पास किसने भेज दिया, मुझे नहीं हो रहा क्या अटैक, हार्ट अटैक, मुझे दिल नहीं धड़क रहा होता तेज, तो मुझे क्यों भेजा आपके पास. ये तो एक्चुअली बहुत रीअश्योरिंग होता है मरीज के लिए जब आप उससे उसकी फिजियोलॉजी बयान करते हैं और उसको अल्फाज देते हैं ऐसे एड्रेनालिन और नर्व्स और उसको फिजिकल मेथड सिखाते हैं कि जिनसे वो अपने आप को कंट्रोल कर रहा है, नफसियाती तौर पर नहीं चेंज कर रहा होता वो अपने आप. हाँ, उसकी इंटरवेंशन में कुछ साइकोलॉजिकल इंटरवेंशन, चेंजिंग द कॉग्निशन, चेंजिंग द बिहेवियर, वो वाली टर्म्स इस्तेमाल होती हैं. तो जनाब उसको आप एंडोर्स करिए उसके इस थॉट, इट्स नॉट अ साइकोलॉजिकल इशू. जी जनाब, लेट्स हैव द लास्ट क्वेश्चन बिकॉज हम कंक्लूड कर रहे हैं 5:30 पे. आपका अगर कोई सवाल नहीं है तो मैं आप सबका बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ एक दफा फिर. योर हेयर पॉल एंड सम ऑफ आवर कॉलीग्स कॉन्स्टेंटली कम अप विद ब्यूटिफुल क्वेश्चंस, इंटरवेंशंस, सपोर्ट दिस फोरम. और मैं इस तरह कोशिश करता रहूँगा कि इस फोरम पर आपके लिए मैनेजमेंट रिलेटेड इश्यूज को लेकर स्किल्स इम्पार्ट करने की कोशिश हम करते जाएं. आप के साथ गुफ्तगू का सिलसिला इंशाल्लाह आइंदा भी जारी रहेगा, इम्पार्टिंग स्किल्स टू यू रादर देन एनी थियोरेटिकल डिटेल्स.